एंड किसान स्वराज आशा की जो एक जरूरी ब्रांच है आशा किसान स्वराज, वी वेलकम यू ऑल, आप सबका स्वागत है। दिस इज द थर्ड वेबिनार इन ए सीरीज ऑर्गेनाइज्ड बाय आशा विच इज मोर और लेस कनेक्टेड टू द रिसेंट प्रपोजल बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिगार्डिंग बैनिंग 27 पेस्टिसाइड्स। ये 27 पेस्टिसाइड्स को बैन करने के संदर्भ में आशा की तरफ से ये तीसरा वेबिनार हो रहा है। दिस टाइम वी आर एसोसिएटिंग विद ग्रामीण एकेडमी, एन इंस्टीट्यूट विच इज वर्किंग फॉर द एजुकेशन, इनफॉर्मल एजुकेशन ऑफ फार्मर्स। बेसिकली इन द अर्लियर टू वेबिनार्स वी हैव डिस्कस Why this ban is a welcome decision? उसकी प्रोसेस क्या रही और अलग अलग आर्ग्यूमेंट उसके खिलाफ जो हो रहे हैं उसके संदर्भ में क्या सही फैक्ट्स हो सकते हैं, क्या सही सोच हो सकती है, वॉट शुड बी द ऑल्टरनेटिव थिंकिंग, वॉट आर द फैक्ट्स अगेंस्ट द काउंटर आर्ग्यूमेंट, इंडस्ट्री एंड सम पीपल हु रियली फील दैट द बैन कुड बी detrimental to Indian agriculture farmers. So how is tisre charan mein, in this third episode we will be discussing where the real science, the progressive science of plant protection is moving world over. Is desh mein bharat ke aur duniya bhar ke anubhav hai ki plant protection ka vigyan kis disha mein ja raha hai. We were very much trying since 60, 70 years, maybe from the invention of DDT since late 40s, that we will keep on replacing molecules one after another and will conquer the world. In fact, these insects have evolved themselves in a way ki wo koi bhi cheez aap leke aaye, any molecule, they will modify themselves and get resistance to it. तो ये एक विज्ञान का क्रम है, उत्क्रांति का क्रम है कि आप अलग अलग मॉलिक्यूल लेके आए और आहिस्ता आहिस्ता वो निकम्मे होते जा रहे हैं। तो क्या यही सोच अभी भी चलेगी क्या? In this 21st century, are we progressing our thinking about protecting the plants, protecting the agriculture through insect pests? Last time, we have discussed that the very word pest has come with a negative connotation. एक नकारात्मक है कि कोई दुश्मन आ गया फसल के ऊपर, क्या वो सही में दुश्मन है? साइड जो शब्द CIDE, herbicide, pesticide, insecticide, acaricide, molluscicide, जो भी हम इस्तेमाल करते हैं वो मारने की बात है, क्योंकि हर समय दुश्मन को मारने की सोच ही वैज्ञानिक सोच है क्या? So we will be discussing where this science of plant protection is moving and what are the practical experiences through some successful farmers. We have six speakers. Dr. Ramanjan Nailu, he runs Center for Sustainable Agriculture in Hyderabad, and through the guidance of a great entomologist Dr. Chari, they developed techniques and now lakhs of farmers are practicing no pesticide management, meaning they don't use any molecule, but they do use some systems to manage the pest. Then Dr. Dev Kumar, he is dean in College of Agriculture Hassan, which is associated with University of Agriculture Sciences Bangalore. He will also talk to us about where the science is moving. Then we have few successful farmers. They themselves run the mission. कुछ किसान है, हरियाणा से है, महाराष्ट्र से है, देश के अलग अलग हिस्सों से है, वो खुद में अपने अनुभव से ये कह रहे हैं, सालों के अनुभव से ये कह रहे हैं कि ये बिना कोई मॉलिक्यूल, बिना केमिकल पेस्टिसाइड कैसे वो खरपतवारों को, रोगों को, कीटों को मैनेज करते हैं। डॉक्टर मनबीर रेड्डू from Haryana, Subhash Sharma, Mr. Bharat Ranrui,
or Kishore Kukde. We want to run this session until 5:30. For initial session, in the initial session, शुरुआत में हम इनसे सुनेंगे और फिर क्वेश्चन आंसर होगा. आप जूम पे क्वेश्चन आंसर रख सकते हो. चैट के ऊपर से हमारे पास आपके क्वेश्चन आते रहेंगे. धन्यवाद. मैं इतनी माफी चाहता हूँ कि न तो हिंदी न तो इंग्लिश मेरी मातृभाषा है. प्लीज बेयर विथ मी विथ दिस माय लैंग्वेजेस. आप सबको आई रिक्वेस्ट ऑल द स्पीकर्स टू कीप देयर माइक म्यूटेड एंड अनम्यूट व्हाइल दे वांट टू स्पीक. अदरवाइज कीप इट म्यूटेड. कीप योर फोन्स ऑन साइलेंस मोड. थैंक यू ऑल फॉर पार्टिसिपेटिंग. Thank you to the technical team also. Now I request Dr. Ramanju Nailu to make a presentation about what is the scientific approach and what is the shift from molecule-based understanding to management system-based understanding. Dr. Ramanju Nailu, please. Thanks, Kabir Bhai. I'll try to speak in Hindi as much as possible, but मेरा हिंदी उतना अच्छा नहीं है. मैं कोशिश करूँगा. अंग्रेजी भी में स्लाइड्स है और अंग्रेजी में बात करने के लिए मेरा शौक है, सो मैं अंग्रेजी में ही बात करूँगा और बीच में अगर हिंदी में बोल सके तो कुछ जगह पे मैं बोल सकता हूँ. इस दिन हम जब बात कर रही है सबसे ज़्यादा इस कैन यू हियर मी. Somebody is saying it's unable to hear awaaz. Hello? Yeah, we can. Ramu, we can hear you. Okay, okay. Yeah. Okay, okay. So to, today, before we get into the details of details of discussing about pest management and also hearing about the experiences, 2-3 important issues we need to keep in mind. One, we are going through a pandemic where one pest has created the whole problem, right? A virus, that is also a pest. This is a time when globally there is a recognition that plant health also is very important, and only if you manage plant health we can manage the health of the planet. So plant health is the basis for planet health is what this year FAO identified, and they declared it as the International Year of Plant Health. So this is the background in which we are discussing about how we can manage our pests without using pesticides, and how pests are how we see and how we understand this is something which is very critical. Let me talk about a few examples and experiences. So what is our problem? Is it the pest or pesticides, and which are more damaging? If you look from that point of view, today pesticides are creating more damage. हमको ये कीटनाशक के द्वारा ज्यादा नुकसान हो रहे या कीटक के द्वारा ज्यादा नुकसान हो रहे, अगर हम इसके बारे में अगर एक बार सोचा तो हमको कीटनाशक की द्वारा बहुत ज्यादा नुकसान हो रही है. वो क्यों हो रही है अगर आप देखा तो, और क्यों इतना ज्यादा पेस्ट आ रही है. अभी जो आज के दिन हम पेस्ट मान रही है, ये पेस्ट एक सिम्टम है. अंडरलाइंग कॉजेस हम देखना पड़ेगा क्यों ऐसा ज्यादा पेस्ट हो रही है, और वो अंडरलाइंग कॉजेस हमको अगर पता चले और उसको हम मैनेज करें तो पेस्ट का प्रॉब्लम मैनेज करना आसान हो सके. सो व्हाट आर द अंडरलाइंग कॉजेस फॉर द पेस्ट इंक्रीज. देखा तो लार्ज स्केल मोनोकल्चर ऑफ क्रॉप्स एंड वैरायटीज इज वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू. टुडे अक्रॉस द कंट्री इन अबाउट 65% ऑफ द क्रॉप एरिया वी हैव जस्ट 4 क्रॉप्स. And in these 4 crops also, if you look at the variety wise, say paddy occupies about 40% of the total cultivated area, and 85% of the paddy comes from just 10 varieties. So excessive monoculture of crops and reduced diversity farms has led to increase in pests. That's one important area thing we need to look at. Second, reducing soil health. When soil becomes poor, there's a nutrition deficiency. There is also
disease causing organisms building up in the soil, which leads to low immunity in the plants and then thereby susceptible to pests and diseases. Third important thing which is happening is high use of chemicals which kill natural enemies. So there is an ecological balance which is disturbed, and that ecological balance baki pest ko jyada kar rahi hai. Wo kaise hoga usko kaise samajhna ab ek bar dekhenge. Fourth is important is a resurgence and resistance. Resurgence and resistance ki matlab ye hai, jab bhi hum ज्यादा पेस्टिसाइड इस्तेमाल करके कीड़े को मार देगा, इंसेक्ट भी अपनी जिंदगी जीने के लिए कोशिश करेगा. तो वो कोशिश करने की समय अपने आप और एक बार ताकत दिखाने के लिए रेसिस्टेंस बढ़ जाएगा. सो सिंगल मोड एक्शन जो केमिकल्स में है उससे ये रेसिस्टेंस डेवलप होना बहुत आसान होती है. हम जो जब भी हम पेस्टिसाइड यूज कर रही है, जो भी इंसेक्ट्स में स्ट्रांग है वीक है, वो वीक इंसेक्ट्स को मार रही है, स्ट्रांग इंसेक्ट्स अपने आप बच जाएगा और वो इंसेक्ट्स अपने आप मल्टीप्लाई होके उनका नंबर्स मल्टीप्लाई होगा, ज्यादा होगा. तो वीक इंसेक्ट्स को हम निकाल दे रही है और उसके ऊपर जो नेचुरल एनिमीज है उसको भी हम निकाल दे रही है. तो जो बचा हुआ है स्ट्रांग इंसेक्ट्स, वो उनमें से एक प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो रही है. लास्ट अनदर इंपॉर्टेंट रीजन इज क्लाइमेट चेंज. जो एनवायरनमेंट में बदलाव आ रही है उसके कारण भी पेस्ट प्रॉब्लम ज्यादा हो रही है. फॉर एग्जाम्पल हम एक उदाहरण अगर हम लिया तो मई लास्ट वीक में अगर टेम्परेचर्स 2 degrees ज्यादा हुआ तो, 2 degrees ज्यादा हुआ तो इंसेक्ट्स का मल्टीप्लीकेशन जो होगा उस समय वो कम हो जाएगा. तो 2 degrees कम हुआ तो इंसेक्ट्स का मल्टीप्लीकेशन ज्यादा होगा. ये समझ लीजिए आपका अमेरिकन बोलवर्म है, जो हम क्या बोलते हैं, इल्ली बोलते हैं, कपास में जो इल्ली बोलते हैं हम, उसका अंडे से जो लार्वा निकलते हैं, अंडे से जो लार्वा निकलते हैं वो होगा मई लास्ट वीक में जब पहली बारिश आती है. उस समय अगर टेम्परेचर कम है तो और ज्यादा अंडे से लार्वा आएगा, और टेम्परेचर ज्यादा है तो कम अंडे से लार्वा आएगा. सो समझ लीजिए अगर आप 500 अंडे है वहां और उसमें से 100 अंडे से लार्वा निकल के आया या 400 अंडे से लार्वा निकल के आया, दोनों में फर्क होगा जितना इंसेक्ट्स हमारे फसल में है. तो ये एक कारण है. सो क्लाइमेट चेंज भी एक कारण है. तो अगर ये समझ लिया तो ये 4-5 मुद्दे अगर हम समझ लिया तो उसको मैनेज करना आसान होता है. और जब भी लोग ये समझने लगा कि जितना हम पेस्टिसाइड ज्यादा यूज कर रही है उसकी वजह से हम इकोलॉजिकल बैलेंस डिस्टर्ब कर रही है और सेलेक्शन प्रेशर बढ़ रही है, सेलेक्शन प्रेशर बढ़ने से रिसर्जेंस और रेसिस्टेंस ज्यादा होगा, इसके कारण एक नया तरीका से पेस्ट को मैनेज करना शुरू किया. अभी हम जो पेस्टिसाइड मार के पेस्ट को मैनेज करना ये भी सोच रही है वो 20-30 साल पुरानी बात है, 20-30 साल की पुरानी साइंस है. अभी हम जो पेस्टिसाइड्स बैन करने की बात कर रही है वो 20-30 साल पुरानी पेस्टिसाइड्स है. तो अभी जो नया साइंस है पेस्ट मैनेजमेंट का, ये शिफ्ट है मॉलिक्यूल्स से लेके प्रैक्टिसेस सिस्टम्स, हम कैसे सोचेंगे कैसे मैनेज करेंगे. ज्यादा फोकस प्रिवेंटिव केयर में है कंट्रोल के बिना. नया तरीका यह है कि इकोलॉजिकल इंजीनियरिंग हम कैसे करें, फसल में बदलाव कैसे लाएंगे, एक इकोसिस्टम कैसे बनाएंगे जो पेस्ट का प्रॉब्लम कम होगा. ऐसे ही नॉन पेस्टिसाइडल मैनेजमेंट, ऐसा नया नया तरीका आया है जिससे हम ये पेस्ट को समझेंगे. और 2-3 बात आप याद में रखना, ये पूरा दुनिया में जितना भी जीवियां हैं उसमें 75% कीड़े हैं. मान लीजिए प्लांट्स है, इंसेक्ट्स है, प्लांट्स है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, ह्यूमन बीइंग्स है, बर्ड्स है, स्नेक्स है, ये सब मिला के जितना भी होगा उसमें 3 गुना इंसेक्ट्स है. और
वो इंसेक्ट्स हमारी ये दुनिया में 30 करोड़ सालों से है। अगर 30 करोड़ सालों से इतना इंसेक्ट्स ये दुनिया में है तो अब तक पूरा दुनिया इसे भरा हुआ था। बट इसे क्यों नहीं हो रही है? इसे इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि इसके बीच में भी एक बैलेंस चलता रहेगा। वो बैलेंस हम अभी डिस्टर्ब किया है। वो बैलेंस डिस्टर्ब करने की वजह से ही हमारा ये पूरा प्रॉब्लम आ रही है। तो इसको कैसे वापस लाएंगे, उसमें एक सोच है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। ये इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट जो भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज बात कर रही है और पेस्टिसाइड कंपनीज बात कर रही है, इन सब में ये पूरा पेस्ट मैनेजमेंट में ये ध्यान में रखते हुए ये इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट बात होती है। क्योंकि पोस्ट प्लांट रेसिस्टेंस मतलब एक अच्छा बीज इस्तेमाल किया तो रेसिस्टेंस प्लांट में होगा। कल्चरल प्रैक्टिसेस लेंगे, एग्रोनॉमिक प्रैक्टिसेस से हम कंट्रोल कर सकते हैं। बायोलॉजिकल यूज कर सकते हैं, मतलब नीम कर सकते हैं, नहीं तो ट्राइकोग्रामा ट्राइकोडर्मा जैसा बायोलॉजिकल्स यूज कर सकते हैं। फिजिकल और मैकेनिकल मीन्स यूज कर सकते हैं। ऐसा है, अंत में जाना है तो केमिकल पास जा सकते। सो पहले ये 5-6 तरीका लेना पड़ेगा, उसी उतना लिया तो ही पेस्ट मैनेजमेंट होगा। ये पेस्ट मैनेजमेंट का सोच है। वहां से लेके अभी हम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज में जो भी नया साइंस इवॉल्व हो रही है ग्लोबली, उसमें ये हो रही है कि सिर्फ पेस्ट मैनेजमेंट के बारे में अगर हम सोचा तो ये नहीं होगा। हम कंज्यूमर के बारे में भी सोचना पड़ेगा, प्रोड्यूसर की नॉलेज के बारे में भी सोचना पड़ेगा और सेलर्स की अकाउंटेबिलिटी के बारे में सोचना पड़ेगा। ये तीनों का अगर एक बार एक साथ सोचना है तो तीन मुद्दे हमारे सामने आते हैं। वो उसमें ये है, सबसे ज्यादा एनवायरमेंटल सेफ्टी। मैं जो भी इंटरवेंशन यूज कर रहा हूँ वो एनवायरमेंटली सेफ है क्या, वो इकोनॉमिकली वाइबल है क्या और वो सोशली एक्सेप्टेबल है क्या। ये तीनों भी सोचना पड़ेगा और वो इम्प्लीमेंट करने के समय इसका नॉलेज हम किसान तक कैसे पहुंचेंगे, वो पेस्ट के बारे में हो, अवेलेबल ऑप्शंस के बारे में हो, उसको मैनेज करना या आइडेंटिफाई करने के लिए टूल्स और टेक्नोलॉजीज के बारे में हो, वो नॉलेज और रिसोर्सेस हम कैसे किसान तक पहुंचाएंगे और उसको मैनेज करने के लिए कैसे प्लानिंग करेंगे, कैसे ऑर्गेनाइज करेंगे, इसका भी सोच होना चाहिए और उसको कैसे कम्युनिकेट करेंगे हम। ये सब चारों मुद्दा एक ही बार हम ध्यान में रखते हुए आईपीएम को सोचना पड़ेगा। मैं एक एग्जांपल लेके आपको बताता हूँ। समझ लीजिए 4-5 महीने से हमारे देश में लोकस्ट के बारे में बहुत सारे डिस्कशन हो रही है। लोकस्ट ऐसा पेस्ट है जो रेगिस्तान में होता है, रेगिस्तान में ही अंडे डाल सकते हैं, रेगिस्तान में ही मल्टीप्लाई होती है। जब भी उसका नंबर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है वहां से बाहर आके गांवों में भी फैल जाती है। बट गांव में वो फैल जाए, जब भी वो फैल जाएगा वहां वो अंडा नहीं डाल सकते और नया मल्टीप्लीकेशन तो नहीं होगा, जितना भी इंसेक्ट आया उतना ही आएगा। बट उसका कंट्रोल मेजर्स क्या है, जो भी कंपनियां या जो भी गवर्नमेंट प्लान किया है वो रेगिस्तान में ये लोकस्ट को मैनेज करने के लिए 95% स्प्रे फ्लूइड इस्तेमाल करते हुए उसको मैनेज करने के लिए एक तरीका पेस्ट मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस निकाला है। बट जब भी वो गांवों में पैदावार के ऊपर हम देख रही है वहां भी वही पेस्टिसाइड वही प्रैक्टिसेस यूज करने के लिए कोशिश किया गया है। उससे क्या नुकसान होगा एनवायरमेंट में और उसमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेना पड़ेगा, या वो ह्यूमन इनहैबिटेशंस में वो कर सकते, ये सब कभी भी सोचा नहीं। वही ऐसा ही हो रही है पेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर हमारे देश में। सो ये नया फ्रेमवर्क नया पैराडाइम जो भी है उसको हम इस्तेमाल करना पड़ेगा। और इसके बारे में कहां से इंफॉर्मेशन मिलेगा, आप नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ प्लांट हेल्थ मैनेजमेंट का वेबसाइट देखिए, हर एक फसल में पेस्टिसाइड्स के बिना कैसे पेस्ट मैनेज कर सके इसके बारे में बहुत सारे इंफॉर्मेशन है, हर एक पेस्ट के ऊपर, हर एक फसल के ऊपर।
एग्रो इकोसिस्टम बेस्ड पेस्ट मैनेजमेंट कैसे होगा, उसको कैसे आइडेंटिफाई करना, आप ये वेबसाइट में जा सकते हैं और इसके बारे में आप इंफॉर्मेशन लेके यूज कर सकते हैं। दूसरा तरीका, ऑर्गेनिक अप्रोच कैसे करें, ये इंटीग्रेटेड अप्रोच ले सकते हैं हम। शुरुआत से अगर हम इंसेक्ट को आइडेंटिफाई करें, आइडेंटिफाई करके उसको मैनेज करना सीखे तो आसान से हम मैनेज कर सकते हैं। पूरा इंसेक्ट का लाइफ साइकिल अगर हम देखा तो 45 to 50 days होगा। ये 45-50 days में वो डैमेज करना वाला बहुत कम होगा, आधा ही होगा। तो वो डैमेज करने के समय अगर हम मैनेज किया तो आसान होगा, बाकी समय हम प्रिवेंटिव केयर कर सकते हैं। वो कैसे करें मैं एक दो एग्जांपल्स लेके भी बताता हूँ। तो पूरा ये नॉन पेस्टिसाइडल मैनेजमेंट, जो नेचुरल पेस्ट मैनेजमेंट हम बोलते हैं, उसका राज यह है कि उसका प्लान यह है कि पेस्ट का नंबर्स हम कैसे कम करें, फसल का ताकत हम कैसे बढ़े, उसके लिए हैबिटेट कन्वर्शन कैसे करना, कैसे कैसे क्रॉप्स में बदलाव लाएंगे, बेनिफिशियल इंसेक्ट्स को कैसे इंप्रूव करें, अगर वो नहीं हुआ तो हम कैसे हमारे पास जितना भी प्रोडक्ट्स है उससे कैसे मैनेज करें, ये इसका बैकग्राउंड टेक्निक है। मैं दो एग्जांपल्स लेके बताता हूँ। ये देखिए तो ये अमेरिकन सुंडी बोलते हैं, अमेरिकन बोलवा कपास में या पूरी फसल में अगर आप देखा तो 55% पेस्टिसाइड्स भारत में जो यूज हो रही है वो यही पेस्ट के ऊपर सबसे ज्यादा नुकसान करने वाली इंसेक्ट ये है अमेरिकन बोलवा। ये अमेरिकन बोलवा अगर आप देखा तो आसान से मैनेज करना है तो प्यूपल स्टेज में या अडल्ट स्टेज में मैनेज करना बहुत आसान है, क्योंकि ये प्यूपल स्टेज में मिट्टी में रहेगा और जब भी पहली बारिश आएगा उस समय ये निकल के ये पतंग बाहर आएगा। तो इस समय अगर हम मैनेज किया तो बहुत आसान से मैनेज कर सकते हैं। कैसे आइडेंटिफाई करेंगे हम इस ये स्थिति को, आप लाइट ट्रैप लगा सकते हैं नहीं तो फेरोमोन ट्रैप लगा सकते हैं, इस समय इसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। वैसे ही अगर आप देखा तो ये अडल्ट इंसेक्ट जो भी पतंग जो है अंडे डालने के समय जो भी फूल येलो कलर का है उसके ऊपर डालते हैं। तो आपकी खेती में अगर आप झंडू या सनफ्लावर ऐसा जो येलो कलर का फ्लावर्स आने वाली फूल आने वाली फसल प्लांट्स 5-6 जगह पे अगर आप रखे तो उसके ऊपर जाके वो अंडे डालते हैं, वो अगर आप फूल निकाल दिया तो ये अंडे निकाल सकते हैं। इससे बहुत सारे इंसेक्ट का पॉपुलेशन कम हो जाएगा। रामू सॉरी टू इंटरप्ट, तो हाफ ऑफ द टॉक इज स्टिल इन हिंदी, यू जस्ट गो विथ इंग्लिश, देयर आर कमेंट्स फ्रॉम सम people, that let him continue in English, that would be easy for you to and would justify for some of the listeners. Sure. Yeah, so, please. That's easy. Now, yeah, okay. Now continue in English, please. Yeah, thank you. So if you are talking about managing American bollworm, if you can have light traps, pheromone traps and trap crops, you can reduce the insects by about 50%. Rest of the population can be easily be managed by using neem or nux vomica. There are number of other plant products which can be used to manage. If preventive care is not taken care, adult ko manage karna bahut difficult hai. That's a very important issue we need to remember. Similarly, if you take tobacco caterpillar, jisko hum kya bolte isko? Some name in Hindi. So this tobacco caterpillar, unlike American bollworm, it lays eggs in bulk. So on single leaf, it lays about 500 to 600 eggs one time. So if you can, and this tobacco caterpillar prefers to lay eggs on castor. So if you have 4 or 5 castor plants in your field, all eggs are laid on the plant. So in the initial stages, whenever you see the damages like this on the castor plant, if you remove the castor leaves, much of the egg mass you can remove, so your population comes down. So there are a number of ways of managing insects like this by taking preventive care.
the preventive care is not taken, managing the adult insect becomes very difficult. It's either with chemicals or with non-chemical approaches. और एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल लेके मैं आगे जाता हूँ. सो पेस्ट के बारे में सिर्फ इफ यू टेक ब्रिंजाल एंड फ्रूट, ब्रिंजाल फ्रूट एंड शूट बोरर अगेंस्ट विच एटलीस्ट 20 टू 30 स्प्रेस आर स्प्रेड इन ब्रिंजाल एंड द एंटायर बीटी ब्रिंजाल इज डेवलप्ड फॉर दिस. व्हाट इज द प्रॉब्लम? द प्रॉब्लम इज इंसेक्ट गोज इन टू द फ्लावर, डेवलप्स इन साइड द फ्रूट एंड ईट्स एंड देन कम्स आउट. सेम एग्जैक्टली सेम थिंग हैपेंस विद पिंक बॉलवर्म ऑल्सो. Pink bollworm also does the same thing. So the entire pesticide industry and the agriculture university started telling us that unless you spray systemic insecticides, 30-40 sprays, you cannot kill insect. Yes, you cannot kill insect because insect is inside the fruit. So how do you manage? You can manage it if the insect doesn't go into the fruit. So take, if you understand the insect behavior, 2-3 very important characters of this brinjal fruit shoot borer is that it never eats any other fruit than brinjal. So brinjal fruit shoot borer is an exclusive pest for brinjal. So if you discontinue the life cycle, it's easy to manage. Same is the case with pink bollworm, same is the case with paddy stem borer. These are the three pests which cause maximum damage, and these three can be easily managed if you can break the life cycle. Second, all these gets attracted to pheromone traps. So they get attracted to the pheromone traps. You can have pheromone traps to control, mass trap them and control them. And there are a number of plants which can repel them as well. So if you can take these examples and then manage, so har ek pest ka alag alag behavior hoti hai. Agar isko samajh liya to manage karna aasan hoti hai. Pesticides isko nuksan karne wala hai, isko control nahi karne wala hai. Next one. Many times farmers also don't differentiate between insect disease and nutritional deficiency. So earlier whatever we talked about is insects. Now if you see here, there are two things. This is a disease, this is a nutritional deficiency. Say whenever there is a continuous color discoloration, this is because of the nutritional deficiency or a soil problem. Whenever you see isolated patches, it is largely because of the disease. So then based on that, we can identify and then manage the whole thing. So overall, how do you do natural pest management? You reduce the stress on the plant, build healthy soils, build the crop diversity, use trap and border crops, use agronomic practices, and then use reactive sprays for control. Couple of examples like I'll close it. Same IPM also talks about. What IPM talks about is take all cultural practices, takes all physical and mechanical practices, takes biological control. If all these doesn't work, go for very specific chemicals, then only you can go for conventional pesticides. Whereas all recommendations are not about this one. Nobody takes serious about all these. We always discuss only about these chemicals and people use these because these are all to be done by farmers and these are all not available in the market. Only these are available in the market, so people try to sell only this one. So there are a number of ways pests can be managed, and all these practices you need to follow before we move on to the chemical. So interventions, before we go for any intervention, we need to focus on prevention, and the more we move towards interventions, these are toxic. So less of interventions, more of prevention is what is the mantra for a good pest management. So traps, agar hum dekha to this is all number of traps which are available. You can make your own trap, you can buy in so these are lights which are available, this is which can run with solar as well. You can make a lot of sprays, chili garlic, neem, there are number of sprays, more than 100 sprays people can make using the plants which are available. I'll give you the list where you can access these list and all. So these are all ways. Say neem seed powder karke usse extract karke use kar sakte. Waise ye this is a Nux vomica leaves, and there are number of other leaves which can be used like this. This is a cattle urine solution which can be
very good pest management solution. Likewise, you can use chili garlic solution. See, all these are different ways of making products. See, chilies are very hot. Garlic is hot. When garlic is dissolved in oil, it extracts the chemical in the garlic. When both are mixed, it becomes very, very hot. And then you can spray on all soft-bodied insect and then you can manage it. So all these models. So these are the four different ways of managing, making the biopesticides at farm level. And there are a number of other products which can be made in a similar fashion. And when we talk about microbial solutions, we can use cattle dung, buttermilk, toddy, or soil as a source of microorganisms mixed with sugar, fats, and proteins. So you use jaggery or oil or pulses. So when you make panchakavya or when you make jivamrut or when you make amrita gel, all these are based on the same principle. Hum ek source se microorganisms lenge, usko multiply karenge using the nutrients and then you spray that. So this is a same approach we take for pest management, also for the soil management, because many of these microorganisms are also useful in dissolving the, also fixing the nutrients. If you want to identify pests and have management practices available to you, there are tools available. This is called Pestoscope. You can download it from the Google Play Store. The way it works is you can identify the crop, and from the crop, you can identify the pest visually by photograph. And then from the pest, you will see detailed description why the pest comes in, how to identify that. And then how do you manage using whatever product which you have? All organic solutions are available. And if you cannot identify the problem because it could be a complex problem, you can take a photograph and send it to us. And the moment you identify the, take a photograph, it will also take location. And from the location, it will identify the soil type and based, it will send all the information to us and then we'll get back to you with solution. This is called Pestoscope. There's also a website where you can do. We also run a pesticide advisory service, and any one of you, if you want to run the similar kind of advisory service, we can partner and then run the advisory service. The advisory service is based on from the weather information and also pest and disease monitoring. So pest and disease monitoring can be done at the farm level or at a village level. If you can do it at a village level, it is much easier. So we can do this. And then based on that, we can provide the advisory service. Now we are doing in a couple of districts. If any other is interested, we can also set up the similar system at your place. And if you can collect the field information, please, field monitoring, if you can take care, we can take care of the advisory services. And so advisory services will be available to the farmers. And field monitoring is very simple. You basically need to have 5 or 6 traps established in a village, and then weekly take a count of that. So you use a light trap, few light sticky traps and few pheromone traps, based on which you can identify what insects are there. And then based on that count, we will have a projection. And then based on that, we will provide the advisory service. And I'm moving forward. And one of the important issue, Dr. Ramu, last two slides. Yeah. Okay. Thank you. So while the practices are there, practices by themselves will not convert into action. Practices can be converted into action only if farmers can be trained. Very important issue is get the collective of farmers, learn it. If you don't train farmers, just keeping one trap here or growing one castor plant or one jendu plant will not help the farmers. So what you need to do is run a farmer field school where farmers meet in the farm every week, learn about the practices, and then manage it. I think that is something which is very important. You'll hear more from Manpreet and many others how they do this. So these are all the tools available. You can download the tools for NPM packages, pestoscope.com. You can do IPM packages, NIPHM website has. Pest and diagnostics identification, if you have a problem, there is a website where you can give your information. Pest Smart Field Diagnostic Guide is available online, you can download. So there are 2 Android applications also which you can download and use. So these are all tools which you can use and manage the pests very easily. So overall, if you take, you don't need to depend on pesticides alone. You can
train farmers to identify the pest initial stages, identify the situation, and based on that, whatever resources are available, they can be used to manage your pests. Thank you. Thank you, Ramu. Thank you so much. You describe very well about the how the science is moving, what are the basic principles of pest management, why the pests are resurging due to climate change and monocropping and all kind of things. Very importantly, you also said that farmer need to be innovative. किसान को खुद अपने solution को ढूंढना चाहिए और बाजार में जो चीज मिल जाती है आसानी से और कई बार तो दुकानदारों से it is a push marketing. So there is a push marketing of pesticides, chemical pesticides. So it's very easy to apply only chemicals rather than work on prevention of pests and diseases. तो उसको रोकने के बजाय हम सीधा उसके ऊपर दखल अंदाज करने का काम कर लेते हैं उसके बारे में आपने बताया and you also gave very good practical examples and the website and the app details so that any farmer can use the expertise CSA has. Yes. Thank you yes. so much. Please be in touch. There will be some questions and answers. No, I am here. Just one with one sentence, I'll close this. See, it's not that few hundred farmers are practicing. It's the millions of farmers in Andhra, Telangana practice this. So it is quite possible. All of you can do. So it's quite possible. It's just that we all need to set up a system. To set up a system, it is quite possible to do it on a large scale. Thank you. Yeah. So, लाखों किसान आज आंध्र प्रदेश के गांवों में कर रहे हैं ये बात उन्होंने कही तो ये आसान है बिना पेस्टिसाइड खेती करना बिल्कुल आसान है लाखों किसानों ने करके दिखाया है वो बात उन्होंने कही धन्यवाद नाउ आई इनवाइट डॉक्टर देव कुमार रमू यू कैन म्यूट या डॉक्टर देव कुमार ही इज अ डीन एट कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर हसन which is affiliated with one of the best agriculture university, University of Agriculture Sciences, Bangalore. Bangalore ki jo krushi university hai, uski Hasan ki krushi mahavidyalay ke wo dean hai, aur khud ne Bangalore mein Hebal ke unke campus mein organic farming ka research center bhi saalon tak chalaya hai. And let us hear from another agriculture scientist what he has to say about where the science of plant protection is approaching, moving forward. आप बताइए जी कि इस किस दिशा में आपके अनुभव के आधार पर किस दिशा में पाक संरक्षण, कीट प्रबंधन, रोग प्रबंधन, खरपतवार प्रबंधन आज चल रहा है और आज दुनिया भर का विज्ञान, देश का विज्ञान, ICAR का विज्ञान कहाँ पे जा रहा है? धन्यवाद। Thank you, Kapil ji. Actually, I after listening to Ramo. It was an excellent presentation. And if you look to this, today's agriculture, if you look to this, agriculture, what I would like to say is, it should be a more of a knowledge intensive rather than a chemical intensive farm. It's very evidently said by the Dr. Ramlo also. With this, if you look at the total scenario, agriculture scenario of the world and the country is, so actually with respect to the GDP comes from the agriculture is concerned. So India, we stand at second position in the world. That is total GDP coming from the agriculture sector. And the top five leaders in agriculture economy aspects is concerned. India, again, that's what I told. It is $394 billion is the total product, agriculture produce. And next, sir, if you look to the growth of the agriculture in the country, so if you take the early green revolution period from starting with the 1960s to 2000, it's a total estimated amount is something like $86 billion. And later on, from 2000 to 2018, it is there is a quantum jump in that. It is almost
close to three times the total economy, that is $293 billion. So this is in general. And if you look to the inherent strengths of agriculture in our country, we have got vast land is there, and the light, I mean we can cultivate the crops all through the 12 months, all the three seasons we can cultivate. And the land, we have got a varied climate, climatic conditions are there. And compared to other developed countries, we have got a huge labor force with us. Huge labor force, which is available for any of the activities, and especially talking to agriculture sector is concerned, we have got a huge population or labor force we have got. And that apart, we have got a huge varied agro-biodiversity situations in the country. So if you take from right from the Himalayas to the Kanyakumari, the varied climatic situation, biodiversity is vast, and we can. So what I can say is that no other country has got such a diversified biodiversity, plant biodiversity. We grow food crops, flower crops, vegetables, even we grow spices, fiber crops, oil seeds, whatnot. So almost all the majority of the crops where the world can grow is cultivating. All those crops are cultivating in our country. These are our strengths in agriculture. And if you look to the uniqueness of our agriculture system as such is, sir, our country is blessed, or I can say it is unique in having a family managed holding system is there. So family managed holding systems, the most of the times majority of the farmers, our farmers are the small to medium, small and marginal farmers. The average size of the holdings, you look to that, it is close to 1.15 hectares. Dr. Dev Kumar, sorry to interrupt. There are comments, they say that people are expecting to skip some data, facts, figures, the general history of the agriculture kind of thing. Right, sir. Just right. Please, directly you may go to the expertise. The topic. Right, yeah. Right, sir. So, true. So, as Ramlo was telling, so what I would like to say, tell that the total, if you look to the total pesticide consumption is concerned, somewhere we stand 13th position in the world. That means to say we are using less chemicals when compared to the other countries. So the management practices which can reduce the pesticides, so we can classify as into the total agronomic practices which are being practiced in this by our old farming community. And most of the practices now, they have been discontinued. Even agronomic practices, something like the fall plowing practice, which will reduce the pest and disease instance to a greater extent. And that apart, we have got a stale bed techniques in raising the nurseries. So if you go for stale bed techniques, we can reduce certain soil-borne diseases, especially the fusarium and verticillium-borne, and also to a certain extent the root knot diseases. That apart, few weeds have been killed. And next is adjusting the plant geometry as such. The plant geometry, if you adjust, we can reduce the incidence of pests and diseases to an extent of about 15% to 20%. In this case, what we can say is even the wider row spacing or in between phyto in crops like paddy or something like in our case the ragi and other things, if you give a spacing, two line spacing in between about 6 to 8 meters crop width, that can reduce the pest and disease incidence in our case.
And now the soil solarization is a new, it is being practiced for the past few years by a few of the farmers, mainly in case of raising the seedlings, vegetable seedlings, or even in case of going in the what we called protective cultivations. So that apart, sir, already the farmers are practicing some of the cultivation practices like raised bed techniques, especially in case of ginger, turmeric, and few of the vegetable crops. If you raise the crops in the raised bed techniques, it reduces lot of root borne diseases. So wherein we can reduce actually the pesticide or the any of the fungicide usage in these things. And the most important thing is break the cycle of the building up of the pests or the diseases. So how to break the building of pest or disease? This is build up in the field by means of rotating the crops. Don't cultivate, as rightly pointed out by Ramu few minutes back, the monoculture has to be broken. Somewhere we have to rotate the crops, and the best examples are the solanaceous crops, where season after season we should not cultivate the same species on the same field, same land, so that it builds up the what I can say is pests and diseases to a greater extent. And even the in the crop rotations and the trap crops, already Ramu was mentioning, best example is the marigold in tomato, and even the ridge gourd is cultivated in case of cucurbits. So the that is the one. And in vegetables like cabbage or kohl crops, the mustard can be grown. And here I would like to share our experiences at Research Institute on Organic Farming, is that we could able to cultivate more than 15 to 16 vegetables organically without using any of the pesticides. So especially I think I should mention at this point of time is that we did cultivate the cabbage, cauliflower without much difficulties. Sir, at this point of time, I would like to share our experience is that we have grown the crops by using 3-4 formulations. Mainly we used one is called the Puchi Marundu solution, solution which was in vogue with a few of the farmers in our area, that took care of the lot of pests, and that was rotated with the use of Panchagavya. And that apart, we were using lot of Jeevamruta to the crops, and soil health was built up to a greater extent. And we have studied in our laboratories after 3 years of 3 years of continuous organic farming in the vegetable demonstration block, our team could able to isolate few of the microbes which were not properly which were very effective in controlling the fusarium and other soil borne diseases to a great extent. What I mean to say is that you provide an environment, soil environment, or create a soil environment wherein the pathogens can be controlled to certain extent with a beneficial microorganisms which will going to multiply in the soils, thereby the plant in during the initial years can be avoided with the incidence of the certain soil borne diseases, especially the root the collar rot, root rot, and even the nematodes to a greater extent. So sorry sir, can you finish within 2 minutes or so? Yes sir, yes sir. Yeah. Yes sir. Okay. just I will complete. So with other things, I think as Ramlu has already
narrated a few of the things. With this, what I could share with you is that by following different agronomic practices and also create a healthy bio crop biodiversity in the field, we can reduce lot of pest and diseases, and we can reduce lot the usage of pesticides, and make the soil suppressive to the soil-borne pest and diseases to a great extent. Use different kinds of traps, which can solve most of the things, and bioinoculants and other organic formulations can be used in maintaining in managing the things. And these are all the issues with many of the things, and we can reduce. And that apart, the monitoring system, even ESAP and other monitoring systems are in place at Karnataka, wherein farmers can have this. So thank you Kapil. थैंक यू डॉक्टर देव कुमार, धन्यवाद. आपने इंग्लिश में ही आपने बोला है, तो मैं कुछ हिंदी में बताने की कोशिश करूंगा. आप अपने अनुभव से ये कहा कि देश में इतनी सारी जैव विविधता है, उसके संदर्भ में मिश्र फसलों का उपयोग हो, बुवाई का तरीका और जो उसकी ज्योमेट्री होती है बुवाई की, अंतर से लेके, तो उसके ऊपर थोड़ा ध्यान दे. जमीन का सोलराइजेशन की एक जो टेक्निक है उसका उपयोग करे. रोग और कीटों के लाइफ साइकिल को तोड़ने की कोशिश करें विज्ञान के आधार पर, जहां जहां भी उसको रोका जा सकता है. तो जो रामू जी ने भी अलग तरीके से बताया, आपने ये भी कहा कि कैबेज कॉलीफ्लावर जैसे सेंसिटिव और जहां ज्यादा पेस्टिसाइड चाहिए उस प्रकार की फसलों को आपने अपने एक्सपेरिमेंट में ऑलमोस्ट अच्छी तरह से उगा पाए हैं. और ये भी आपने बहुत अहम बात कही कि आपके 3 साल के अनुभव से आप अपनी जमीन से कुछ ऐसी फ्रॉम फूड फंगस के स्पीसीज फ्यूजेरियम वगैरह के कुछ ऐसे आपको मिले, ताकि अपने आप में उसको रोकने में मदद हो गई. यानी आपको बायोलॉजिकल कंट्रोल जमीन ने अपने आप अपने बेनिफिशियल माइक्रोब्स को निकाल के शुरू किया, तैयार किया. यानी कि जमीन अपने आप में कुछ समय लेती है, जिससे जैसे जमीन के ऊपर वाली इकोलॉजी भी कुछ समय लेती है, जिससे अपने आप में रोग और कीटकों का कंट्रोल हो सकता है. थैंक यू सो मच. मोर ऑन क्वेश्चन एंड आंसर सेशन. आई रिक्वेस्ट मनबीर रेडू जी, सॉरी मनबीर जी, आप आइए, अपना अनम्यूट कीजिए और कैमरा भी ऑन कीजिए. देव कुमार जी, आप अनम्यूट कर सकते हैं और कैमरा को भी ऑफ कर सकते हैं. मनबीर जी हरियाणा से हैं, खुद किसान है. आज सुबह में हमारा जब टेस्टिंग चल रहा था, तो दौड़ते दौड़ते गीले होते हुए किसान के रूप में सीधे गीले कपड़े से टेस्टिंग पे चले आए थे. एंड ही रन्स ए कैंपेन कॉल्ड डॉक्टर सुरेंद्र दलाल इंसेक्ट लिटरेसी मिशन. हरियाणा में एक एंटोमोलॉजिस्ट हो गए डॉक्टर सुरेंद्र दलाल, और इस वेबिनार में बहुत सारे यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट हैं, शायद आप में से कुछ उनको कुछ लोग उनको जानते भी होंगे. तो डॉक्टर सुरेंद्र दलाल वाज वेरी मच फंड ऑफ एजुकेटिंग फार्मर्स थ्रू इंसेक्ट लिटरेसी. इट्स अ वेरी न्यू टर्म, ए न्यू अप्रोच, ए नॉवेल अप्रोच, एंड आई हैव नॉट सीन सच काइंड ऑफ मिशन रन बाय द फार्मर्स, गाइडेड बाय द एंटोमोलॉजिस्ट फॉर द फार्मर्स. सो Let us listen to Marbir Renu ji, Redu ji. वो हिंदी में बात करेंगे, खुद किसान है, एक मिशन पे लगे हुए हैं, अपनी खेती में पेस्टिसाइड का उपयोग नहीं करते हैं, और किसानों के साथ बात करते करते एक प्रकार से किसानों से चली एक फार्मर्स फील्ड स्कूल के हिसाब से आपका अनुभव क्या रहा? क्या ये पेस्टिसाइड प्रतिबंधित हो जाएंगे तो किसान को सही में नुकसान होगा क्या? विज्ञान क्या कहता है? आप कृषक भी है, किसान भी है, विज्ञानी भी है, फील्ड साइंटिस्ट है, बताइए. धन्यवाद. सभी को मेरा नमस्कार. मैं एक किसान के नाते और एक कीटाचार्य के नाते मैं ये कहना चाहता हूं कि ये 27 पेस्टिसाइड तो बैन होने ही चाहिए. इसके अलावा किसान के हित में 1 ग्राम भी पेस्टिसाइड का यूज किसान के हित में नहीं है. मैं अपने 6 अनुभवों से ये बात कह सकता हूं. पहला, जब हम कीड़े और किसान की हिस्ट्री को देखते हैं,
1990 से लेकर 2001 तक हम अमेरिकन सुंडी को मारने के लिए चले थे और उसमें 35-35 स्प्रे करने के बावजूद वो अमेरिकन सुंडी लगातार बढ़ती गई। 2001 में हमने हाथ खड़े करने पड़े और वो अमेरिकन सुंडी को मारना बंद किया। जैसे ही उसको हमने मारना छोड़ा तो वो ऑटोमेटिकली शांत हो गई। दूसरे कीड़े का इतिहास है मीली बग का। 2005 में उसने यहाँ हमारे यहाँ शुरुआत की और 2007 तक उसका बंद हो गया क्योंकि जींद के किसानों ने उसको मारना पसंद नहीं किया। उसके बाद 2007 में कपास में सफेद मक्खी व्हाइट फ्लाई जिसको बोलते हैं और धान में हॉपर नाम के कीटों का प्रचार हुआ और उन पे किसानों ने जहर छिड़कना शुरू किया। जैसे ही हमने जहर मारना शुरू किया उसको मारने के लिए तो उनकी संख्या बढ़ती गई। 2007 से पहले किसी किसान के ऊपर से कोई नुकसान दर्ज नहीं हुआ और 2007 के बाद में उसकी कंट्रोलिंग दर्ज नहीं हुई क्योंकि हम लगातार उसको मारते गए। तो इससे ये सिद्ध हुआ कि जैसे जैसे हम किसी कीड़े को टारगेट करके मारना शुरू करते हैं तो उस कीड़े की संख्या बढ़ती है। उसका कारण है मांसाहारी कीटों और शाकाहारी कीटों का एक संबंध। जैसे ही हम पेस्टिसाइड का प्रयोग करते हैं तो मांसाहारी कीट उनकी निस्बत ज्यादा मर जाते हैं या उस क्षेत्र को छोड़कर दूसरी जगह चले जाते हैं। मांसाहारी कीटों में मेरा मतलब उन कीटों से भी है जो दूसरे कीटों के अंदर अपने अंडे रख के अपनी वंशवृद्धि करते हैं। वो छोटे कीट होने के कारण दूसरे कीटों के अंदर अपने अंडे रखते हैं या दूसरे कीटों के अंडों के अंदर अपने अंडे रखते हैं या दूसरे कीटों के प्यूपे के अंदर अपने अंडे रखते हैं। तो वो कीट ज्यादा प्रभावी हो जाते हैं और वो नष्ट होने के कारण उन कीटों की संख्या बढ़ जाती है। एक तो उन कीटों को हमने अग्रेसिव कर दिया जिनको हम मारने चले थे, उन्होंने अपनी जनरेशन बढ़ानी शुरू कर दी और उस सेना को जो उसको कंट्रोल करी थी उसको हमने अपने क्षेत्र से बाहर कर दिया। तो इस तरह से उन कीटों की संख्या बढ़ती है। दूसरा हमने इसमें यह अनुभव किया है कीटों का और पौधों का संबंध है। कीट पौधे के पास अपनी जरूरत के अनुसार ही जाता है, पौधे की जरूरत के अनुसार जाता है। मैं इसके 3-4 उदाहरण दूंगा यहाँ छोटे छोटे। ग्रास ऑपर या चूरड़ा थ्रिप्स जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं, ये पौधे के पास तभी जाते हैं जब पौधे के पास डिहाइड्रेशन की समस्या आती है, यानी पौधा पानी की कमी में मरने की स्थिति में आ जाता है। तो उसके कुछ हिस्से को वो छोटा करके उसमें पानी की स्थिति बनाए रखते हैं, हवा उसमें से ज्यादा पानी ना निकाल ले इसलिए उसके साइज को छोटा कर देते हैं। तो वो इस वजह से आते हैं, जैसे ही उसमें पानी की स्थिति पूरी हो जाती है तो वो कीट ऑटोमेटिकली उसको छोड़ के चले भी जाते हैं। इसी तरह से पत्ते खाने वाले कीट हैं, तो उनका सभी का संबंध है। यहाँ इतना समय मेरे को नहीं लगता कि कीट के बारे में हम यहाँ चलेंगे, लेकिन मेरा ये कहना है कि पौधे का और कीट का संबंध है शाकाहारी का। तो उसको कंट्रोल करने के लिए मांसाहारी कीट आ जाते हैं, यदि हम उसमें डिस्टर्बेंस नहीं करते तो उनकी का एक सिस्टम बना रहता है। जितने कीटों की जरूरत होती है फसल में वो इतने ही कीट फसल में रहने देते हैं। दूसरा जमीन और पौधे का जो संबंध है उसके साथ में कीड़ों का भी संबंध है। जैसे ही जमीन पौधे को रखने में सक्षम नहीं होती तो वहां उसी प्रकार के कीट आ जाते हैं। जैसे अभी कोई देखेगा तो कपास के खेत में हम देखेंगे जिसमें ज्यादा जल भराव आ गया है तो उसमें हरे तेले की संख्या बढ़ गई है, यानी वो उन पत्तों को खराब करके उसको जीने लायक तोड़ देगा या ऊपर के दो चार पत्ते जो भी शेप उसके बचेंगे जिससे वो सही समय आने पे सर्वाइव कर सके। यदि वो सारा भोजन जो उसके पास स्टोर है वो सारा यदि पत्तों के द्वारा वो ले लेंगे तो आगे उसके पास बचेगा नहीं, आगे सर्वाइव नहीं कर सकेगा, उस पौधे को मरना पड़ेगा। तो इस तरह से जमीन के साथ जो पौधे का संबंध है इसी तरह से उसके साथ कीड़ों का भी संबंध है। दूसरा एक हमने सर्वेक्षण किया, उसका मैं डाटा यहां शेयर करना चाहता हूं। हमने 19,200 बीघे में मेरे क्षेत्र का जो बीघा होता है उसके जो लगभग 1368 हेक्टेयर जमीन बैठती है उसका हमने एक सैंपल डाटा लिया। हमारे यहां उसकी जो इनकम 2017 में थी उपज टोटल वो 19 करोड़ 20 लाख रुपए थी एक साल का डाटा। और जो स्टडी है हमारे एचएयू की
वो बताती है कि 10% उसमें लॉस में चला जाता है। संभावित जो नुकसान था वो 19,20,000 का था। तो उसी स्टडी में ये बताया गया है कि 15.6% पेस्ट द्वारा नुकसान होता है। मैंने उसका आकलन किया तो वो लगभग 30 लाख रुपए का नुकसान उस क्षेत्र में हुआ कीड़ों द्वारा। यदि हम उसकी सही से पेस्टिसाइडों द्वारा संभाल करते, सही टाइम पे प्रयोग करते, तो उसमें से 7.1% उस स्टडी के अनुसार हम उसको बचा सकते थे। यानी 13,34,000 रुपए हम उसके बचा सकते थे यदि सही से कीटनाशकों का प्रयोग किया जाए तो। तो मैंने जब इसका आंकड़ा जांचना चाहा कि हमने इसके लिए प्रयोग कितना किया, आपको आश्चर्य होगा 19,20,00,000 रुपए की फसल लेने के लिए 4,13,00,000 रुपए का रसायन यूज हुआ है। उसमें से 92,00,000 रुपए का केवल पेस्टिसाइड यूज हुआ है, 92,00,000 रुपए का, जबकि नुकसान की संभावना 30,00,000 रुपए थी। और उसकी की उन पेस्टिसाइडों से जो बचने की संभावना थी वो 13,34,000 थी। यानी 13,00,000 बचाने के लिए हमने 92,00,000 रुपए खर्च कर दिए। ये डेटा हर किसान के समझ में नहीं आता, तो इसलिए जहां भी पेस्टिसाइड बैन हो जाए वो किसान के हित में है, भले ही वो कंपनियों के कितने भी लाभ में जाता हो, लेकिन किसान के या पर्यावरण के या देश के हित में नहीं होगा। तो इसलिए मैं तो यही कहना चाहता हूं कि इनका बंद हो जाना बहुत जरूरी है, किसान के हित में। जो हमने पौधों का और कीटों का जो संबंध जांचा है उसमें किसी भी कीड़े के बारे में जो हमने 26 प्रकार के कीट शाकाहारी, जिनमें 20 प्रकार के रसशोषक हैं और 6 प्रकार के फल खाने वाले कीट हैं और 13 प्रकार के उसमें पत्ते खाने वाले हैं, इनका अलग अलग जब हमने अध्ययन किया तो हर कीड़े का वहां पौधे के पास जाने का एक कारण मिला है, जिसको हम सिद्ध कर सकते हैं कि भाई इसी कारण से ये कीट पौधे के पास जाता है। यदि वो कारण हम दूर कर दे तो किसान के लिए आसानी होगी। पहली बात, जमीन तैयार होनी चाहिए, फिर पौधे की जो दूरी है वो उचित होनी चाहिए। कई बार हम ज्यादा पौधे लगा देते हैं। इस सारे सिस्टम में मेरे को एक बात समझ में आई, प्रकृति ने कीड़े को आदेश दिया है, जो भी पौधा दूसरे किसी पौधे को डिस्टर्ब कर रहा है आपने उसको रोकना है। तो उसी उद्देश्य से ये कीट आते हैं। यदि दूसरे पौधे की छांव कीड़े पे दूसरे पौधे पे पड़ती है तो उस पे ज्यादा कीट आएंगे। यदि इसको प्रॉपर धूप मिलेगी, प्रॉपर दूरी मिल जाएगी, प्रॉपर भोजन मिल जाएगा, तो उस पौधे के पास किसी भी प्रकार का कीट नुकसान की स्थिति में नहीं जाता। मेरे को तो इतना ही कहना था, और कोई सवाल है तो। धन्यवाद, बहुत सो यू स्पोक वेरी वेल, धन्यवाद, थैंक यू सो मच। आपने अपने अनुभव से अच्छी बात बताई। आई विल ट्रांसलेट दिस इनटू इंग्लिश। Those who know only English, please bear with us. We are talking with the farmers, practical farmers across the nation. So he talked about, he started with the example saying that chemical pesticides, as per his experience, have failed in controlling the insects. And based on his experiences, his observation with the field, with the farmers in various crops for years together, they have classified, the whole team has classified insects into vegetarian and non-vegetarian insects. They have their own biology relations, and there are about 26 in the region, 26 vegetarian insects are there. 20 of them are sucking pests, 6 are borers on fruits, and 13 are leaf eaters kind of thing. So they have a kind of a field level observations. What he's tried to emphasize is there is a relation between soil and plant. We try to understand that. The science, present science, has tried to understand the relation between soil and plant, but also there is a relation between soil, plant, and insect.
if you try to understand this triangle of the relations, you will be able to manage them well. He also narrated an example with some figures for some hectares. I think 1368 hectares of land. They calculated that the estimated damage on crop due to insect was about 30 lakh rupees, while the farmer sprayed the chemicals worth of 92 lakh rupees. इस लाख के नुकसान को बचाने के लिए 90 लाख रुपए का इंसेक्टिसाइड इस्तेमाल हुआ. सो ही इज ट्राइंग टू एम्फसाइज दैट वी आर यूजिंग पेस्टिसाइड्स अननेसेसरीली. एंड ही आल्सो सेज दैट देयर इज अ रीजन फॉर एन इंसेक्ट टू गो टू द प्लांट टू डैमेज द प्लांट. इफ वी रिमूव दोज रीजंस, इफ यू कैन आइडेंटिफाई एंड रिमूव दोज रीजंस, आवर क्रॉप विल बी सेव्ड. In the beginning also and at the end also, he emphasized saying that farmers will not have any problem if all these 27 pesticides are banned at one go. Bahut bahut dhanyawad. Main ab Subhash Sharma ji ko baat karunga. Subhash Sharma ji bahut jane mane sabji utpadak hai aur vegetable ki kheti karta hai. He is growing vegetables in Vidarbha, where pesticides are used in a tremendous amount. And also, 2 years ago, you remember that farmers were using pesticides to kill themselves. So forget the killing the pests. Forget where farmers are using the pesticides to kill themselves. In the very region, wahi jagah par, wo saalon se sabji ki kheti bina pesticide karte hain. So aap molecule ki istemal nahi karte, magar system ka istemal karte. Subhash ji, aap thoda bataiye. धन्यवाद. मैं विगत 24 वर्षों से नेचुरल फार्मिंग कर रहा हूँ. नेचुरल फार्मिंग करते करते एक समझ मुझे बनी है कि कृषि यानी क्या. सब कृषि यानी क्या, जब ये बात समझ में आ गई तो पूरे सिस्टम समझ में आ गया. कृषि यानी मुझे ये समझ में आया कि जो व्यवस्था में हम लोग भोजन की क्रियाओं को तैयार करते हैं, वो व्यवस्था का नाम कृषि है. पहली बात ये समझ में आई. जिस व्यवस्था में हम पानी तैयार करते हैं वो कृषि है. जिस व्यवस्था में हम हवा तैयार करते हैं, इकोलॉजी तैयार करते हैं, वो व्यवस्था ही रियल कृषि है, रियल एग्रीकल्चर है. अगर इनको हम नहीं करते तो एग्रीकल्चर नहीं होगा. फिर मैंने इनको समझा धीरे धीरे. जब मैं ये तीनों का निर्माण करने लगा, भोजन किसका, आदमी का नहीं, समस्त सजीवों का, एक फूड चेन तैयार होने का सिस्टम का नाम. तो ये फूड चेन के सिस्टम में होता क्या है, ये मुझे समझ में आया कि ये फूड चेन में कीट प्रबंधन अपने आप होता है. यानी अब कीट प्रबंधन हो रहा है, साथ में सॉइल फर्टिलिटी भी अपने आप हो रही है. यानी कीट प्रबंधन भी हो रहा है, सॉइल फर्टिलिटी भी हो रही है, साथ में इकोलॉजी भी तैयार हो रही है, वाटर मैनेजमेंट भी तैयार हो रहा है. तो सब ये आपस में इसके रिलेशन समझ में आ गए कि इनके रिलेशन आपस में बनते हैं. तो अब कीट प्रबंधन के लिए, नियंत्रण नहीं प्रबंधन, कीट प्रबंधन के लिए हमने सॉइल फर्टिलिटी की ओर ध्यान दिया. सॉइल फर्टिलिटी के लिए हम लोगों ने चार बातों को विशेष महत्व दिया. वो चार बातों से हमने किसी भी तरह का कीट नियंत्रण नहीं करते, प्रबंधन करते हैं. तो चार बातों में हमने गोपालन किया, गोपालन से खेती के साथ रिलेशंस को समझा कि अगर ये है तो हमें कोई खाद बाहर से लाने की जरूरत नहीं है. हमने पेड़ों के महत्व को समझा सॉइल फर्टिलिटी में, कि अगर सॉइल फर्टिलिटी बढ़ाना है तो पेड़ अपने खेत में होना जरूरी है. तो पेड़ों को समझा, पेड़ों के साइंस को समझा. पेड़ आने लगे तो बर्ड्स की तादाद बढ़ने लगी, बर्ड्स का महत्व समझ में आया, उनका ड्रॉपिंग, उनका फूड चेन का महत्व समझ में आया, कीट और बर्ड्स ये क्या रिलेशन है एग्रीकल्चर में, ये समझ में आया. लास्ट में सबसे बड़ा सॉइल फर्टिलिटी में हमको बायोमास का सिद्धांत समझ में आया कि बायोमास से हम सॉइल फर्टिलिटी को बेहद बढ़ा सकते हैं, उसका ऑर्गेनिक कार्बन कहाँ से कहाँ पहुंचा सकते हैं. तो इसके तरीके याद किए हमने बायोमास के. तो ये चारों के वजह से हमारे यहाँ कीट नियंत्रण भी होने लगा और बहुत अच्छे तरह से सॉइल फर्टिलिटी इकोलॉजी सारी तैयार हो गई. ये एक महत्वपूर्ण हुआ. लेकिन ये धीरे धीरे करते, मुझे तो पैसा भी चाहिए था, तो पैसा चाहिए था तो फसलें भी लेनी है मुझे. तो हम लोगों ने मिश्रित फसल का मॉडल बनाया. मिश्रित फसल में ऐसा मॉडल बनाया कि जो सुविधा अनुसार हो. हमने एक जगह सब फसलें नहीं लगाई, लेकिन एक खेत में, यानी 17 एकड़ का खेत है, उसमें एट ए टाइम 8-9 फसलें होंगी. 8-9 फसलें एक में कुछ सपोर्ट करके हर फसल का उसका उत्पादन बढ़ते जाता है. इस तरह से हमने मिश्रित फसलों का मॉडल बनाया. अब मॉडल बनाने के साथ में ही हमने ये भी तय किया कि भाई इसका फेर पालट होते रहना चाहिए.
जहां बैंगन लगा दिया वहां 3 साल तक बैंगन नहीं आना चाहिए, तो वो भी डिजाइन तैयार की, उसके वजह से फर्टिलिटी हमेशा मेंटेन होती रही। इस तरह से हमने वो भी एक डिजाइन हमने तैयार किया, लेकिन साथ में ही हमने धीरे धीरे प्रकृति के साथ रहकर उसके रहस्य को जाना। उसका रहस्य ये था कि फसलों के समय को समझा, फसलों के रहस्य को समझा, तो हमने हमारे सारे पंप थे जो स्प्रे करने वाले सब तोड़ के फेंक दिए 2004 में। 2004 से किसी भी प्रकार का हमने दवा का इस्तेमाल या जहर का इस्तेमाल नहीं किया। उसको दवा का भी नाम देता हूं मैं कि कोई दवा कोई जहर का इस्तेमाल नहीं किया। क्यों नहीं किया, इसके वो रहस्यों को समझा कि फसल चक्र का एक रहस्य होता है, फसलों का एक रहस्य होता है। बैंगन हम लोगों ने व्यापार के अधीन बारिश में भी उगाना चालू कर दिया है, नेचर ने बैंगन को बारिश का समय नहीं किया है। अगर आप बारिश में बैंगन उगाओगे तो बहुत रोग आएगा, दुनिया भर का पेस्टिसाइड, दुनिया भर का आपको जहर मारना पड़ेगा। यही बैंगन अगर ठंडी में उगाएंगे, गर्मियों में उगाएंगे, तो आपका कोई कीट नियंत्रण करने की जरूरत नहीं होगी आपको, वो अपने आप प्रबंधन होगा, कीट प्रबंधन उसमें। तो हमने उसके गोभी, मुझे नहीं गोभी सिर्फ ठंडी में ही उगानी है ये तय कर लिया कि नहीं मुझे पीठ पे पंप ही नहीं लेना है, ये साइंस ही नहीं है, ये एग्रीकल्चर साइंस ही नहीं है पीठ पे पंप लेना। तो फिर मैंने उसके रहस्यों को समझा और उसके अनुरूप पूरे वेजिटेबल की प्लानिंग तैयार की। कौन नेचर ने दो समय भिंडी ठंडी में नहीं उगाना है, ककड़ी ठंडी में नहीं उगाना है, तो मैंने खाना तो है मुझे, तो उसके फिर प्रोसेसिंग कर सकते हैं हम लोग। इस तरह से मैंने उसके रहस्यों को समझ के उसके टाइमिंग को समझा। सबसे महत्वपूर्ण ये सब समझते हुए मुझे ये लग रहा था कि ग्लोबल वार्मिंग की समस्या है, तो मैंने खेत को पेड़ों के साथ जोड़ना आरंभ किया था। 24 वर्ष पहले पेड़ों से जोड़ना आरंभ किया, उसके नतीजे इतने शानदार मिले कि मेरा कीट प्रबंधन का काम आसान हो गया, मुझे नियंत्रण नहीं करना पड़ता, कोई सब प्रबंधन अपने आप होता है। तो मैंने पेड़ लगा दिए, पेड़ लगाने से एक माइक्रो क्लाइमेट तैयार हो गया मेरे खेत में। तो मैं जो गोपालन से जो अलौकिक खाद बनाता हूँ, गोसंजीव खाद बनाता हूँ, वो खाद को अंदर जो जीव जंतु तैयार होते हैं, जीवाणु तैयार होते हैं, कीट तैयार होते हैं, वो कीटों को एक माइक्रो क्लाइमेट दे दिया, उसके वजह से उनकी तादाद बढ़ गई। कर दो उनके वजह हाँ कुछ बोल रहा है हाँ फिर उनके वजह से अब उनकी तादाद बढ़ गई, तो उनको भोजन चाहिए, तो बायोमास से भोजन के रूप में तैयार किया। भोजन एक साइंस है एग्रीकल्चर का, ये हम जब पैदा करते हैं सब अपने आप सही होने लगता है, हमें भी किसी भी प्रकार से बाहर से जहर या इसका इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं होती है। तो मैंने पेड़ों को लगाया, पेड़ों को लगाया तो फिर धीरे धीरे समझ बनी, अरे भाई तुझे कोई जरूरत नहीं है। तो मैंने 2004 में सारे पंप तोड़ के इसलिए फेंक दिए कि पेड़ों के द्वारा 40% कीट नियंत्रण कीट प्रबंधन का काम हो रहा है। मेरे यहाँ के जो बर्ड्स है वो अपने आप 40% नियंत्रण का काम प्रबंधन का काम कर रहे हैं। तो जब उनका प्रबंधन हो रहा है तो उनका ड्रॉपिंग भी गिर रहा है, तो वर्ष भर उनके ड्रॉपिंग से फर्टिलाइजर मिल रहा है। तो फर्टिलाइजर कैसे कैसे नेचर के द्वारा अवेलेबल होते हैं, ये धीरे धीरे पेड़ों ने मुझे समझाया। इस तरह से पेड़ों की अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका मिली, तो पेड़ों से हमने बहुत कुछ सीखा। पेड़ अपने आप में ये एक साइंस है कि वो पेड़ के साइंस को समझ के हम एग्रीकल्चर को डेवलप करेंगे तब हमारी खेती आसान होगी। और हमारी 3 जरूरतें मैंने कहा, सब सहयोग की 3 जरूरतें, भोजन पानी हवा, वो पेड़ भी एक हवा के रूप में हमारी प्रमुख जरूरत है। तो हमें 3 उत्पादन करने पड़ेंगे, मिट्टी का उत्पादन, पानी का उत्पादन, इकोलॉजी का उत्पादन। 3 उत्पादन आज की व्यवस्था में तो ये उत्पादन ही नहीं है, ये सब उत्पादन करेंगे तो हम रियल एग्रीकल्चर की ओर बढ़ेंगे, तब बढ़ेंगे जब ये जहर और केमिकल बंद होगा तब हम बढ़ेंगे। इस तरह से इस सारे सिस्टम में अब मुझे खाद कहाँ कहाँ से मिला, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। खाद मुझे गोपालन से मिला, गोपालन से हमने गुणवत्ता, उसका भी डिटेल तो नहीं दूंगा मैं, हमको बहुत बढ़िया खाद बनाया हमने, हमने पेड़ लगाए, पेड़ों के वजह से जीव जंतु जीवाणुओं की तादाद बढ़ी, उनकी डेथ बॉडियां जमीन में मिलने लगी। वो डेथ बॉडियां कितनी थी, तो वो डेथ बॉडियों से मेरे फसलों को लगने वाले सब प्रकार के सूक्ष्म अन्न द्रव्यों की पूर्तता होने लगी। यानी जीवों की तादाद, कीटों की तादाद, जीवों की तादाद जितनी बढ़ेगी उतना जमीन में मिलेंगे, जमीन में मिलकर सूक्ष्म अन्न द्रव्यों का निर्माण होगा जो हमारे फसल के लिए। आज ये व्यवस्था ही समाप्त हो गई है, सब ये व्यवस्थाओं को हमने निर्माण किया उनके कीटों के डेड बॉडियों के द्वारा। अब इस तरह से उनके डेड बॉडियों से फर्टिलाइजर, जो पेड़ों के पत्ते हैं उनके लीफ से फर्टिलाइजर मिला, मुझे 2 मिनट उनके उनके ड्रॉपिंग से बायोमास मिला। इस तरह से बायोमास इनको बनाने की स्किल तैयार की, उनसे खाद मिला।
अब ये सारे मार्गों से मुझे खत मिलते गए। अब कीट नियंत्रण किन किन माध्यमों से हुआ? कीट नियंत्रण नेचर में 25% शाकाहारी कीट, मांसाहारी कीट है, तो मुझे ये जागृत करने की जरूरत नहीं, सारा प्रबंधन नेचर में है। तो जब 75% मांसाहारी है तो मुझे कीट नियंत्रण करने की जरूरत ही नहीं है, अपने आप से नियंत्रण होने लगा। ये बात समझ में आ गई, तब से हमने इसका स्प्रे बंद कर दिया। इस तरह से पेड़ों के द्वारा, 2 मिनट में पूरा कीजिए, पेड़ों के द्वारा, इनके द्वारा। तो इससे हुआ क्या, इससे ये सारे पूरे एक समग्र विचार की वजह से, सह अस्तित्व की भावना की वजह से मेरी सॉइल फर्टिलिटी बढ़ गई, यानी उसका प्रोडक्शन होने लगा, सॉइल फर्टिलिटी का प्रोडक्शन। यानी जीव जंतु जीवाणु इतने कीटे बढ़े मेरे खेत में, जमीनों में छेद होने लगे, यानी ग्राउंड वाटर में कन्वर्ट होने लगा, यानी पानी का निर्माण होने लगा, प्रोडक्शन ऑफ वाटर। ये एक नया सिस्टम हमारे यहाँ चालू हुआ कि मैं पानी का भी पैदावार करता हूँ, सिर्फ अनाजों का नहीं, पानी की पैदावार। पेड़ लगाए तो हवा तैयार हुई, इकोलॉजी तैयार हुई, तो इकोलॉजी के पैदावार। तो हमें ये 3 पैदावार के रहस्यों को समझ के अगर हम जाएंगे तो रियल हम प्रगति की ओर जाएंगे। धन्यवाद। धन्यवाद सुभाष जी। माफी चाहता हूँ, आप तो पूरा वर्ग ले सकते हैं मगर कुछ मर्यादा रहती है। तो आपने ठीक से बताया, आपका कहना यह है कि बेस्ड ऑन योर एक्सपीरियंस ऑफ अबाउट 30 years, you try to understand the food chain, how the food chain works in your field, on your farm, and how it is balanced ecologically. You also try to understand the relations, as Manbir ji has had also earlier told, and you transferred your whole agriculture from controlling the pest to managing the pest in a very practical way, based on the understanding you had from practicing your natural farming. You spoke about 4 important aspects of good agriculture, which finally leads to better pest management. That is tree plantation, biomass management, water management, and soil fertility through using the biomass and excreta of the animals, cow dung and all that. So until you come up with a holistic system, it's difficult to manage, to control the pest. So pest should not be seen in isolation. Insect disease should not be seen in isolation. And it can definitely be prevented if we have a system approach. You also talk about mixed cropping. And you are, at any given time, you are cultivating 8 to 9 crops in your 17-acre farm. And you don't repeat any crop in the same piece of land for 3 years. You use botanical pesticides and biocontrol agents in the initial years, but since 2004 onwards, if I am not mistaken, you are not using any kind of biocontrol agents and biopesticides also, and you have destroyed your all sprayers. This is what you told. You also emphasize on importance of feeding the soil, not only feeding the plant. Jameen ka bhojan aapne kaha, and there is a secret of each and every crop. If you take the secret of crop relations, you will be able to manage the pest very well. You also said that based on your experiences using the trees indirectly, you control your pest up to 40%. So there is a, in the pest management, 40% of the pest management is done through using trees, use of the trees. And also you talk about various kind of dead bodies of various organisms are useful in providing micronutrient. You also talk about how water management is important and not using chemicals also enhance the water holding capacity, soil fertility, and overall ecology of the field. Thank you so much. So, आपको कुछ सवाल पूछे जाएंगे, सुभाष जी, आप बने रहिए। मैं अब भारत रायन रुई से बात करता हूँ। There were farmers. There was one inquiry from a group of grape growers that if some of the fungicides are banned, it would be very difficult to manage fungus in grape cultivation. So you have
ग्रेट एक्सपीरियंस, आपको बहुत अच्छा अनुभव है। भारत रानरुई जी, आप पंडरपुर से हैं, आप अनार और अंगूर, यू ग्रो ग्रेप्स एंड पोमेग्रेनेट, एंड हाउ यू मैनेज योर डिसीज, योर फंगस, योर इंसेक्ट पेस्ट, आर दे योर फ्रेंड्स और एनिमीज, प्लीज डिस्क्राइब बेस्ड ऑन योर एक्सपीरियंस। भारत रानरुई जी, आप अपने अनुभव के बारे में बताइए कि आप फंगस और कीटों को अपने द्राक्ष, अंगूर और अनार के बगीचों में कैसे मैनेज करते हैं, और क्या ये मॉलिक्यूल नहीं मिलने से किसान को नुकसान हो जाएगा क्या, आपको क्या लगता है? भरत रानरुई जी, इज देयर? हेलो, हाँ हाँ भरत जी बोलिए, आप म्यूट कीजिएगा, मैंने आपका वीडियो ऑन कीजिएगा, आवाज सुनाई दे रही है। हाँ ठीक है, सभी महानुभाव को नमस्ते। मैं 100% फार्मर हूँ, दूसरा कोई बिजनेस नहीं है मेरा। मैं 30 साल से खेती करता हूँ, उसमें 20 साल से मैं हमारे अंगूर के बगीचे और अनार के बगीचे में पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड यूज नहीं करता। इसका मुख्य कारण ये है कि हम प्लांट को ही हेल्दी बनाते हैं। तो उसका बेसिक कैसा रहता है कि हम जब प्लांट लगाते हैं तब उसको माइक्रोराइजा का यूज करते हैं। जब हम माइक्रोराइजा का यूज करते हैं तब उसके रूट पे जो माइक्रोराइजा आता है वो फ्यूजोरियम या निमेटोड को नहीं आने देता। इसके वास्ते जो भी वो रूट नीचे का अन्न द्रव्य या मूल द्रव्य लेके जाता है वो उससे अपना अंगूर का या अनार का पेड़ स्ट्रांग होता है। और उसके बाद जब उसको पेस्ट या कोई इंसेक्ट या कोई डिसीज आता है तो उसके लिए मैं ये अपने माइक्रो जो टीस्टेंस कंपनी के जब है माइक्रो बैक्टीरिया उनका यूज करता हूँ। जैसे वो पैसिलोमाइसिस है, वर्टिसिलियम है, ट्राइकोडर्मा है, एम्पिलोमाइसिस है और पी सुडोमोनस है, ये बैसिलस सबटेलिसिस है, इसका यूज हम खेती में करता हूँ। और दूसरी बात यह है जब हमको पेस्ट नहीं चाहिए तब मैं हमारे पेड़ का पत्ते का पीएच है वो कम करता हूँ। उसके लिए मैं ये जो अभी आपको बोला ये जो है वो बैक्टीरिया हम छाछ में डाल के यूज करता हूँ। अगर हमको डिसीज नहीं चाहिए तो ये जो बैक्टीरिया है ये मैं मिल्क के साथ देता हूँ इसके वास्ते। हाँ, मिल्क के साथ देता हूँ, मिल्क, जैगरी और एग्स इसमें डाल के जब देता हूँ तो इसका इतना अच्छे रिजल्ट है आते हैं। अगे 20 साल से मैं इसका यूज करता हूँ। अभी के वक्त हमारे यहाँ बारिश इतनी है लेकिन हमारे अंगूर के बगीचे में करपा नहीं है, डाउनी मिल्ड्यू नहीं है या भूरी नहीं है। लेकिन बाहर जितने भी अभी बगीचे हैं उसमें ये सब आप जो बोलते हैं जिसको हम बैन करना चाहते हैं वो यूज करते हैं, फिर भी उनके यहाँ ये इतना आया है डिसीज कि उनको ये अभी कंट्रोल नहीं हो रहा है। इसके वास्ते अन्न द्रव्य का बैलेंसिंग करना चाहिए और अपने हवामान अंदाज रहता है उसका भी मैं थोड़ा सा यूज करता हूँ कि अगर ठंड रहेगी तो उसमें क्या है आने वाला है, उसके लिए क्या करना चाहिए उसका भी मैं यूज करता हूँ। और ये जो बैन होने वाले जो है उसका तो हम गए 10 साल से इधर हमने खेती में नहीं लाया है। ये सब हम सिर्फ अभी जो डॉक्टर रामलू बोलते हैं ना वैसे वो सब पेस्ट के लिए और डिसीज के लिए ये जो यूज करते हैं क्या बोलते हैं उसको ट्रैप, वो ट्रैप भी हम यूज करते हैं सब जगह। अभी बैक्टीरियल ब्लाइट आता है, बैक्टीरियल ब्लाइट नहीं आना चाहिए तो हम हमारे पत्ते का पीएच बढ़ाते हैं। वो बढ़ाने के लिए गोमूत्र का यूज करते हैं, बोर्डो का यूज करते हैं जिससे हमारा जूस का पीएच बढ़ना चाहिए। अगर पीएच बढ़ा और उसका प्रोटीन और टीएसएस बढ़ा तो हमको डिसीज नहीं आती। अगर उसका कम किया तो पेस्ट नहीं आता। ऐसे वो देख के हम उसका यूज करते हैं। 20 साल से हमारे खेती में यूरिया नाम का कोई भी खाद नहीं लाया है। अगर उसको अन्न द्रव्य चाहिए तो मैं फॉस्फोरस के लिए अपना बोन मिल का यूज करता हूँ, फिश मिल का यूज करता हूँ। अगर उसको माइक्रोन्यूट्रिएंट चाहिए तो मेरे पास 6-7 ड्रम है, उसमें मैं गोमूत्र में
ये मेटल ही डालता हूँ, लोहा डालता हूँ, कॉपर डालता हूँ, जिंक डालता हूँ, और वो उसका यूज स्प्रे के लिए करता हूँ। इसके लिए बाहर के कोई केमिकल लाने की हमको जरूरत नहीं। और हमारा ये जो अंगूर है, मैं पुणा के TUV बोल के एक लैब है, जर्मन लैब, वहां मैं उसको टेस्ट करके आता हूँ कि इसमें कोई केमिकल है या नहीं है। तो इससे हमारे यहाँ कुछ भी इसमें का नहीं आता। टोटल जीवाणु से मैं खेती का, हम पेस्ट और डिसीज का कंट्रोल करता हूँ। धन्यवाद। हेलो, थैंक यू भरत रानरुई जी। आपने बहुत अच्छी तरह से अपने अनुभवों के आधार पर बताया। यू स्पोक अबाउट हाउ यू मैनेज द न्यूट्रिएंट्स एंड बैलेंस न्यूट्रिशन इज द की फॉर द प्लांट हेल्थ फाइनली विच लीड्स टू नो अटैक ऑफ फंगस। यू ऑल्सो स्पोक अबाउट डाउनली मिल्ड्यू एंड अदर फंगस अटैक कैन बी सीन इन द नियर बाई वाइन्स एंड ग्रेप यार्ड्स वाइन यार्ड्स of the grapes around your field, but your crop is completely saved, having no infestation of any fungus. You also spoke about how you manage the pH of the leaves. It's also tricky to understand, but in your language, translating your words, you manage the pH of the leaves by using traps, to control the insect, but also gomutra, milk, zaggery, so that eggs. and water mixture. So you increase or manage the pH, rather I would say, manage the pH to manage the infestation of fungus especially. You also observe the climate and manage your agriculture. So it's a very climate responsive agriculture and practices. So based on your experiences of 30 years, you are managing your anar, your pomegranate and grapes to a greater extent, almost without using pesticides. You also spoke about using parasitic fungus. You named many of them, 6-7 fungus, very known to the agriculture scientists and easily available in your area where grape is grown. So you use parasitic fungus and mycorrhiza at the initial stage, especially mycorrhiza, for the plant health. So you manage the root-borne fungus by giving good health, imparting good plant health using mycorrhiza. Thank you so much. कोई सवाल है आपके लिए? दो तीन सवाल आए हैं, वो हम बाद में उसके बारे में बात करेंगे. Now the last speaker, अंतिम speaker है. लोग नंबर पूछ रहे हैं. आपका नंबर उस समय बोलेंगे, अभी इसको छोड़िए, हम जरूर बताएंगे. आप चार्ट अगर कर सकते हैं तो आपका चार्ट के ऊपर आप डाल दीजिए ताकि और लोगों का समय बच जाए. नाउ आई रिक्वेस्ट किशोर कुकडे, ही इज अ कॉटन फार्मर नियर अकोला एंड ऑलमोस्ट रेन फेड कॉटन एग्रीकल्चर एंड रिसीव्स गुड यील्ड कंपेयर टू अदर केमिकल फार्मर्स देयर without using chemicals. So, are you there? हाँ सर. किशोर जी, हाँ. आप अपने अपने अनुभवों के आधार पर 5-7 मिनट में, कपास एक ऐसी फसल है. Cotton is a crop where pesticides are used in huge amount. So, how you manage your crop since how long and what will happen to cotton farmers if these pesticides are banned? अगर इसका प्रतिबंध हो गया तो किसानों को क्या होगा? अभी कपास ऐसा पीक है कि बहुत सारा कपास बाहर देशों में एक्सपोर्ट होता है, और इसमें ऐसा है कि सबसे ज़्यादा पेस्टिसाइड हमारे एरिया में, विदर्भ में हमारा, हम इससे जुड़े हुए हैं क्योंकि हर किसान के पास कपास की खेती होती है. लेकिन जब से पेस्टिसाइड आया, जब से मैंने देखा कि यूरिया से जो यहाँ केमिकल फार्मिंग की शुरुआत हो गई और हम उसमें जुड़ गए, तब से ऐसी परिस्थिति है कि एक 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 बातें आती गई. और जब BT आया तो BT में ऐसा हुआ कि सब लोगों को ऐसा लगा कि अभी क्या है, तो एक दो सुंडिया अल्ली जो है वो ख़त्म हो जाएंगी और अपने को कोई पेस्टिसाइड लेना नहीं पड़ेगा. लेकिन परिस्थिति इतनी बदतर हो गई
कि दो इल्लियां तो गई नहीं लेकिन चार रस शोषण करने वाली कीड़े और आ गए। तो इतना खर्चा बढ़ गया कि जो दुकान में हमको चार दवा ले चार बार छिड़काव के लिए दवा ले जाने पड़ती थी, अभी उसी दुकान में 40 प्रकार की दवाइयां मिल रही है और खर्चा इतना बढ़ गया किसान का कि चौगुना बढ़ गया। अब लोग बोल रहे हैं कि ये जो अगर तुम इसके साथ नहीं चलेंगे तो तुम्हारा कैसे चलेगा, कैसे तुम्हारा उत्पादन निकलेगा। तो हमारे साथ में जो किसान जुड़े हुए, हम 2007 से चेतना ऑर्गेनिक के साथ जुड़ गए थे, वहां से हमने ऑर्गेनिक करना शुरू कर दिया। तो तब से जो जुड़ गए तो अभी ऐसा है कि देसी जो वैरायटी वो अगर लगाते तो उसमें पहले भी इतना प्रादुर्भाव नहीं था, रसशोषक कीट जो रहते थे अभी भी नहीं है। और रही बात तो पूरे कपास पर हम निर्भर नहीं रहते, कपास लगाएंगे तो कपास के साथ मूंग लगाएंगे, कपास के साथ तुअर लगाएंगे, कपास के साथ ज्वार लगाएंगे, जो हमारे बाप दादा से हम करते आए हैं वो टाइप से हम करेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम एक ही पीक नहीं लगाते, मोनोक्रॉपिंग नहीं करते। तो उससे ये हो जाता है कि अभी ये साल की बात लेंगे मिक्स क्रॉपिंग की, तो जिस किसान के पास मूंग लगा हुआ है कपास में तो मूंग पे कोई वायरस आ गया ऐसी सब तरफ चर्चा है, सब को वो तोड़ना पड़ेगा अभी। तो तोड़ना पड़ेगा तो वैसे तो किसान तोड़ेंगे नहीं, क्योंकि वायरस आ गया तो पहला छिड़काव हो गया था उसके बाद में वायरस आ गया तो बोले कि दूसरा कोई होगा, दूसरा छिड़काव किया अभी तीसरा कर रहे हैं, और तीसरा करने के बाद तोड़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि ऑर्गेनिक किसान उसमें बचेगा, ऑर्गेनिक किसान को भी उसका नुकसान झेलना पड़ेगा, लेकिन ऑर्गेनिक किसान का उस पर जो खर्चा हुआ है वो सिर्फ सीड का खर्चा हुआ है, और जो वो मूंग उगने के बाद जो अपने को देना है वो देके ही जाएगा जमीन में, क्योंकि जमीन में नाइट्रोजन का जो फिक्सेशन है, नाइट्रोजन की जो उपलब्धि है वो बढ़ा के ही वापस जाएगा। उससे भले ही अपने को पीक ना मिले लेकिन वही खेत में अगर मूंग तोड़ दिया तो अपनी कपास अभी भी खड़ी रहेंगी और उस कपास को उसका फायदा होगा। तो ये मिक्स क्रॉपिंग होगा। दूसरी बात है क्रॉप रोटेशन, क्रॉप रोटेशन पर हम बहुत जोर देते हैं, क्योंकि अभी भी जो हमारे साथ जुड़ गए थे मनवीर भाई जुड़ गए थे और शर्मा जी भी जुड़ गए थे, उन्होंने बोला है कि इसमें अभी भी जो बात की है ग्रेप्स के कपास फार्मर थे उन्होंने बात की है कि सुडोमोनास जो जो भी जीवाणु संवर्धन है, तो जीवाणु संवर्धन जमीन में है ही ऑलरेडी, अपने को उसको बढ़ाना नहीं है, ऊपर से डालना नहीं है, सिर्फ उसको छेड़ना नहीं है, वो तो खुद मैनेज कर लेंगे जमीन में, वो तो वहीं पर है, उनको कैसे जीना है अपने अपन ने उनको नहीं सिखाना है। तो ऐसी बात हो गई है कि तुझा है तुझे पासी परी तू जागा भूलना सी, ये मराठी में हमारी कहावत है कि तुम्हारा तुम्हारे ही पास है लेकिन तुम रास्ता भूल गए। तो रास्ता अगर सही है अपना तो कोई अड़चन नहीं आएंगी, जमीन में क्या क्या है उसको चेक करने की जरूरत नहीं, सिर्फ उसको डिस्टर्ब नहीं करना है। तो मैं तो किसान हूँ, मैं तो वैज्ञानिक हूँ नहीं, क्योंकि अभी दो तीन वैज्ञानिकों ने जो बातें बोली है वो हमारे यहाँ पहले से लोग करते आ रहे हैं लेकिन उसको फॉलो करना है। अभी हो गया बीच में ऐसा कि बीटी आने की वजह से बहुत सारा कपास का उत्पादन बढ़ गया ऐसे लोग बोल रहे हैं, लेकिन जिसका बढ़ गया वो बोलता है, जिसका घाटा हो रहा है वो बात नहीं करता, ये दुख की बात है। कोई अपने को बैड स्टोरी जो है वो बताने को तैयार नहीं है। जो अच्छी बातें है, मेरे को एक एकड़ में 12 क्विंटल हुआ, मेरे को एक एकड़ में 14 क्विंटल हुआ, वो बताने वाले आपको 6 लोग मिलेंगे, लेकिन 40 लोगों को 4 क्विंटल ही मिला, 40 लोगों को 5 क्विंटल ही मिला, वो बताने वाला आपको कोई सामने नहीं आएगा। और तुलना करनी पड़ेगी ना, तुलना अगर करेंगे कपास में, सिर्फ कपास की तुलना करेंगे क्या, उसका जो खर्चा बढ़ रहा है उसका हिसाब लगाना पड़ेगा, उसमें जो इंटरक्रॉपिंग हम कर रहे हैं उसका भी खर्चा लगाना पड़ेगा। और सबसे ज्यादा ये बात चल रही है हमारे तरफ कि कपास हम ऑर्गेनिक उगा रहे हैं, देसी कपास उगा रहे हैं, लेकिन उनको प्रीमियम तो नहीं मिल रहा है ना, प्रीमियम नहीं मिल रहा है। कुछ सालों पहले चेतना ऑर्गेनिक के साथ हम जुड़े थे, हमारा कपास बाहर जाता था, कुछ लेने वाले भी थे तो वो प्रीमियम देते थे, वो टाइम में हमको प्रीमियम की जरूरत भी थी, आज प्रीमियम ज्यादा पैसा किसको भी चाहिए, लेकिन बगैर प्रीमियम के भी ये खेती हो सकती है, क्योंकि सबसे बड़ा प्रीमियम है कि मैं मेरी खेती मेरे बेटे को दूंगा, मेरा बेटा अगर इसी प्रकार से करेगा तो उस मेरे पोते को दूंगा। क्योंकि पहले हमारे गांव में पूरे बैल जोड़ी से ही पूरे हल चलाते थे, आज ऐसे है कि छोटा बड़ा ट्रैक्टर, अगर छोटा ट्रैक्टर है तो आप काम भी नहीं कर पाएंगे,
इतनी परिस्थिति कठिन हो गई कि जो सबसे बड़े ट्रैक्टर बोलते हैं, ज्यादा एचपी वाले, ज्यादा हॉर्स पावर वाले ट्रैक्टर गांव में आ गए, क्योंकि उसके बगैर आपके जमीन में हल चलेगा नहीं, क्योंकि आपकी जमीन तो जमीन है नहीं, उसमें तो सुडोमोनास है नहीं, राइजोबियम है नहीं, पीएस भी है नहीं, उसमें रहने वाला कोई है नहीं, तो उसके किसी के घर है नहीं, तो वो पत्थर बन गया। तो पत्थर आगे देना है तो हम कौन सी भी खेती कर सकते हैं, उसमें किसी को हम नहीं रोक सकते। मैं तो ये बोलूंगा, मैं मेरे बेटे को खेती नहीं दूंगा, मैं मेरे पोते को खेती नहीं दूंगा, मैं तो उस जमाने के समाज के लिए खेती बचा के रखूंगा। ये भी दृष्टिकोण हो सकता है, क्यों कि मेरी खेती में जो उगेगा वो सब लोग खाएंगे, मेरा समाज खाएगा, मेरे गांव के लोग खाएंगे। तो आज ये अगर हम विचार रखते हैं तो इतना ज्यादा तो अंतर नहीं है कि उनके भाव में, उनके उत्पादन में, अपने उत्पादन में। हर बार यही कहना पड़ेगा, अपने को आईपीएम में अभी दो जो साइंटिस्ट थे उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई है। इतना तो हम कर सकते हैं कि जो घर के घर में है और जो आसानी से कर सकते हैं, उसी प्रकार से ये खेती चल सकती है। थोड़ा समाधान भी इसलिए जरूरी है। और जितने भी पेस्टिसाइड है, ये तो जब पेपर में पढ़ा कि इतने पेस्टिसाइड पर बैन आ रहा है, कुछ लोग बोल रहे थे कि क्या जरूरत है इनको, ये हमको सस्ते में मिल रहे हैं, ये हमको ऐसे मिल रहे हैं, तो क्या सरकार को जरूरत है इसको बैन करने की। अरे जिसकी जरूरत पहले भी नहीं थी, जिसकी जरूरत आज भी है नहीं, तो हम क्यों उसको यूज करें, क्या उसके लिए। आपकी आवाज नहीं सुनाई दे रही किशोर जी, आपकी आवाज नहीं सुनाई दे रही किशोर जी, आप म्यूट में चले गए, आप अनम्यूट कीजिए आपका। हाँ जी, पेस्टिसाइड के लिए अपन और कर सकते हैं, इस प्रकार से हम खेती करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। मैं तो कपास की खेती कर रहा हूँ, कपास की खेती बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि कपास की खेती चलती है 7 महीने और उसमें आपको देखने को मिलेगा कि पिंग बोलवर्म का इतना अटैक है 2 सालों से कि लोग परेशान हो गए, लेकिन लोग बीटी ही लगा रहे हैं। अब मैं बोल रहा हूँ, अगर बीटी लगाने से इल्ली आती नहीं तो पिंग बोलवर्म का अटैक क्यों है। फिर लोग बोलते हैं कि उसके लिए ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, क्यों करना पड़ेगा, क्यों करना पड़ेगा, आपने बोला था तो ये आएगा नहीं। तो देखिए आपके अनुभव के बारे में, आपके कोई एक दो अनुभव के बारे में बता दें और एक दो मिनट में पूरा कीजिएगा कुकड़े साहब। ओके ओके, तो हमारा सब लोगों का, कुछ लोग हमारे साथ में काम करते हैं, हमारा अनुभव ये है, बहुत ज्यादा अगर प्रीमियम नहीं मिल रहा है, फिर भी आज हम सब बातें कर रहे हैं, तो हमारा ध्यान जो कीट प्रबंधन पर होना चाहिए, कीट नाश करने के लिए नहीं, और उससे जो टाइम बचता है तो उसमें अपनी जो सॉइल एंड वाटर कंजर्वेशन सबसे जरूरी है, क्योंकि हमारे जमीन की मिट्टी अगर बह के नहीं जाएंगी तो उसके जीव जंतु हमारे जमीन में बचे रहेंगे और वो सब फर्टिलाइजर का काम, फर्टिलाइजेशन का काम करेंगे, और हमारा जो ऑर्गेनिक कार्बन है वो मेंटेन रहेगा। मेंटेन ऑर्गेनिक कार्बन अगर आपका है, आपका पीक अगर सशक्त है, आपका क्रॉप अगर सुदृढ़ है, तो उसको आखिरी में, मैं तो कपास में बोलता हूँ कि कोई जरूरत नहीं, आखिरी में उसको पीक होना ही होना है, कितने भी कीड़े आए और कितने भी कीड़े जाए। सबसे एक आखिरी में बोलूंगा अगर कीट प्रबंधन के बारे में, कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, अपने को कोई कीट से दुश्मनी लेनी नहीं है, सिर्फ उसका जो दुश्मन है उसको अपने को दोस्त बनाना है। बस दुनिया में अपन ऐसे अगर दोस्त बनाते गए तो ऑर्गेनिक फार्मिंग कपास में हो या ग्रेप में हो या किसी भी इसमें हो, अलग से अपने को डालने की जरूरत नहीं और खर्चा बढ़ाने की जरूरत नहीं। 27 नहीं, पूरे के पूरे तुम बैन कर दो, हमारे को कोई फर्क नहीं गिरेगा। धन्यवाद सर। थैंक यू सो मच, धन्यवाद किशोर जी। You spoke that since 2004 you are cultivating cotton without using pesticides, and you also made complaint that BT cotton is failing, pink bollworm is attacking, and why it is happening so? Because we have lost the balance of soil and crop relations. You also spoke about what are the crops you are growing together as a mixed crop with cotton. You never grow solo crop, monocrop of cotton. You always mix either mung bean, sorghum, PGNP kind of crops. And so there is an ecological balance in the
in the field. You also spoke about the social responsibility of growing food and crops without poison. There is also a kind of a premium to you, a kind of satisfaction you get out of it. You also spoke that initially there was a premium for cotton, but now you feel that improving the soil quality as well as giving a good quality of... Yeah, Kapil ji. So you're not audible. I'm sorry, it got disconnected somehow. I hope you can listen to me now. Yes, we can. Okay. So you also spoke about the importance of organic carbon. If you improve the organic carbon in the soil, definitely the crop will remain healthy. You also spoke that the best enemy is the friend. And let us build friendship with the insect. And find the enemies of the enemies, that would be the best management of the insect, harmful insects. Thank you so much. Now the house is open for discussion. There are questions coming in. I think within next 20 minutes or so, we will close the session, this program. So there is a question to Bharat Ranrui. How do you manage, I request all speakers to unmute their mics. And open the camera also. Bharat ji, are you there? Okay. Meanwhile, I have a question for Ramu. How to control the locust, Ramu? हाँ अभी चालू हो गया है मेरा. हाँ अभी रामू जी का जवाब देने दीजिए. Ramu, how to control the locust? Ramu, unmute kijiye. Haan ji. Yeah. Like I said, the major problem the locust cause is in the desert areas. It multiplies and then it increases its number. So in field areas and civilian areas, it's only a nuisance value. So if you look at last 2 months or 3 months stories, we heard only few trees have been eaten. Beyond that, there is no much crop damage or loss of to crop which has happened. So rather than controlling that, leaving it is much easier because, see, the insect life cycle is about 70 days. By the time it reached us, it's about 35 to 40 days. It lives for about 70 days. So it's about 30, 35 days is what its life is. Rather than spraying anything, leaving it to itself is better. If you want to control, there are biopesticides like Numeria really or BT. So those things can be sprayed. Chemical pesticides are not a solution because whatever chemical pesticides are recommended, they are recommended for desert areas, not for the civilian area. So neither the dose nor the chemical are tested for civilian areas and the field crops. So if they are used in the field crops, it distorts the ecological balance. So it also kills the natural enemy. So next season pest problem will increase significantly. And the amount of pesticide load, it will increase because the recommendation is 95% spray fluid. So that remains in the environment for a longer time and then it will have a more damage. So leaving what it like that, main source? Most use the biological pesticides is what helps. Thank you. Thank you, Ramu. For the constraint of time, I am not translating right now. Yeah. I will ask Bharat Ranrui. Bharat ji, aap milibug ko grapes mein kaise control karte hain? Kuch kisan pooch rahe hain. ये बिवेरिया और वर्टिसिलियम लेकानी बोल के जो है वो छाछ के छाछ में मिक्स करके हम उसको स्प्रे करते हैं उससे अच्छी तरह से मिलीबग कंट्रोल होता है. So he is using verticillium, lecanii and other fungus.
Verticillium. Verticillium and? Metarhizium. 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 ये तीनों मिक्स कर छाछ में मिक्स करते हैं. With butter milk. हाँ butter milk. हाँ हाँ. So you just people are interested in your phone number. Please give your phone number. It is already there in the chat box. Still you just speak out your phone number so that people can call you and get more details. Okay. मैं number बोलता हूँ. 9850 93 93 4000 4000. हाँ एक बार फिर से 9850 90 93 93 4000 4000. धन्यवाद. अब एक क्वेश्चन फॉर डॉक्टर देव कुमार सर. व्हाट आर द अदर बॉटनिकल्स फार्मर्स कैन यूज एक्सेप्ट टोबैको एंड नीम? सर अदर बॉटनिकल्स देर आर एज रामो हैज राइटली पॉइंटेड आउट एंड ही हैज गिवन द नरेशंस even chili, garlic, all these things can go. And one more preparations, what we were using is a poochu marundu. So actually it in that 8 to 10 different botanicals we were using, including the pangamia, tulsi, and nigondo, parthenium also we used sometime, and we used Lucas aspera, neem, everything we were using about 8 to 10 different botanicals, and we used to grind it in each 1 kg was grinding in a cow urine, and cow urine was we were taking equal amount of cow urine, and it was fermented for 10 days, and later on it was diluted with equal amount of water, and that preparation we were using continuously for cultivating the vegetables in our field. And most of the cases, the sucking insects and the caterpillars were controlled, especially in case of cabbage, the diamondback moth, though the their population was noticed in the field in a considerable number, actually they were very weak and their fecundity and fertility levels have gone down. This is what our entomologists have recorded, sir. Subhash, thank you. Dhanyavad. Please bear thank with you. Me. I'm not translating any yes, sir. Of. Yes, sir. Yes, sir. Right, so, sir. So to the participants also, and all the phone numbers will be available. I request some of the people who have phone numbers of the speakers to share on the chat box, and then manage yourself, get answers from the speakers. Right now, there is a question for Kukade Saab. किशोर जी आप ये बताइए कि हाउ यू मैनेज पिंक बॉलवर्म? हाँ सर. हेलो. हाँ जी. हाउ यू कंट्रोल आप ये सुंडी गुलाबी सुंडी को कैसे कंट्रोल करते हैं? गुलाबी सुंडी के लिए जो आपको लगाना है तो आप अगर जून में लेट स्विंग करेंगे, बारिश आने के बाद 8 दिन के बाद स्विंग करेंगे, तो गुलाबी जो बोलवर्म है उसके जो सबसे ज्यादा कोश है वो फलित हो जाते हैं, और वो ऑटोमेटिकली 80% सुसाइड हो जाता है उनका, वो निकल जाते हैं, उनको खाने के लिए कुछ मिलता नहीं है. आप अगर प्री मानसून स्विंग करेंगे तो आपको ज्यादा उसका प्रादुर्भाव झेलना पड़ेगा, और हमारा एरिया पूरा रेनफेड है. और सबसे लास्ट वाली बात है, आखिरी में हमको ये पीक जल्दी छोड़ना पड़ता है. अगर हम उसको इरिगेटेड करेंगे, पेस्टिसाइड लगाएंगे और उसको ज्यादा दिनों तक बढ़ाएंगे तो ऑटोमेटिकली वो मल्टीप्लाई हो जाएगा. तो उसके लिए हमारे को ज्यादा कुछ नहीं करना है. आखिरी में और एंड में जिसका सीजन है, सीजनल अगर क्रॉप करेंगे, जैसे कि पहले ही बोला था, बैंगन अगर लेना है तो एक सीजन में लीजिए, ऑफ सीजन करेंगे तो उसको ज्यादा पेस्टिसाइड लगेगा, और उसके लिए यही सबसे अच्छा तरीका है. हमारे इधर इतना प्रादुर्भाव होता नहीं, हमारा जो मेन क्रॉप है वो निकल के आता है. अगर ज्यादा लालच में गिरेंगे, ज्यादा देर तक उसको कॉटन को खेत में रखेंगे तो उसको उसका प्रादुर्भाव होना ही होना है. और जो देसी वैरायटी लगाएंगे तो उसमें इतना प्रादुर्भाव होता नहीं है जितना कि बीटी में होता है. थैंक यू किशोर जी.
So, is there any answer with any of the farmers, especially how to control wild boar? वो हर सारे देश में ये जंगली सुअरों का किसानों के लिए बहुत जगह पे बहुत प्रॉब्लम है. उसके लिए उनके लिए अगर किसी के पास कोई भी जवाब हो सब, क्योंकि मैं नहीं जानता कि इसका अच्छा जवाब कौन दे पाएगा. तो whoever he has really experienced a success about controlling wild boar को कंट्रोल नियंत्रण के लिए, आप मनबीर जी आप कह सकते हैं, आपके यहाँ है जंगली सुअरों का सवाल? हमने एक यहाँ नील गाय के लिए एक एक्सपेरिमेंट करके देखा था, वो मेरे ख्याल में जंगली सुअर पे भी फिट बैठेगा. जिस भी पशु से हम दुखी हैं, उसी का मल यदि हम पानी में मिला के बाहर की बाउंड्री पे छिड़क दें तो उससे वो पशु उस खेत में नहीं जाता. ये एक आसान सा था. हाँ जी, तो ही सेज दैट दे हैव डोंट हैव द वाइल्ड बुल प्रॉब्लम बट दे यूज फॉर द टेक्निक फॉर द ब्लू बुल. If you are your problem, whatever the animal is creating problem for you, use the excreta of that animal and dilute that into the water and this, spray it on the hedges around the on the border of the field. So excreta deters the respective animal. उसी बात में इंग्लिश में कम से कम बता दूं. जैसी बैटरी लो होगी मैं. हाँ जी, बैटरी लाइ. नहीं नहीं, आप म्यूट करते रहिए. आप बोलते हैं तो बीच में आ जाता है. थ्रिप्स और जेसीड्स और रोज में स्पेशली, एक एक सवाल रामू जी ये है कि ग्रीन हाउस में रोज के लिए जो उसके सकिंग पेस्ट है उसको कंट्रोल कैसे करते हैं आप? सॉरी मनबीर जी, अपना कैमरा ऑफ कर दीजिए अगर आपको कुछ और कुछ चीज कैमरा के सामने आ रही है या बोलने की आवश्यकता है. रामू, कंट्रोलिंग थ्रिप्स एंड ग्रीन हाउस एंड ऑन रोज स्पेशली. सी, आई ऑलरेडी रोट इन द चैट बॉक्स. बेसिकली यू नीड टू यूज द ट्रैप्स. वाइट स्टिकी ट्रैप्स कैन हेल्प टू रिड्यूस द पॉपुलेशन सिग्निफिकेंटली एंड देन यू कैन स्प्रे नीम सॉल्यूशन और नेक्स्ट फॉर्मिका सॉल्यूशन. Thank you. Already wrote in the chat box. A question for Dr. Devakumar. Where to get Trichogramma eggs? I know Bangalore has remained a hub to supply Trichogramma eggs. Sir, so can you provide some information? This is not to promote any company's product, but really is finding a solution for the farmer. Yeah. Actually, the Trichogramma, I think Ramu may tell much more about that, because Trichogramma has to be produced based on the indent, and there should be farmers who can take it, and those things can be multiplied in nearby any of the agricultural research stations. It's available in Hyderabad. Yeah. There are a couple of organizations, and I already mentioned their names also in the chat box. KN Biosciences supplies them. आप जो फंगस इस्तेमाल करते हैं उसका सोर्स क्या है? आप अगेन, आप कोई कंपनी का नाम दे सकते हो, नहीं भी दे सकते हो, कोई कंपनी के प्रोडक्ट के लिए नहीं है, अगर आप दुकान या एरिया कहां से बता सकते हैं कि फंगस, आप जो प्रेडेटरी फंगस है वो कहां से मिलेंगे? और टी स्टेंस बोल के एक कंपनी है, टी स्टेंस उधर की है, तमिलनाडु की. अच्छा, हेलो. हाँ जी, टी स्टेंस बोल के एक कंपनी है और महाराष्ट्र में एक वार्केन एग्रो बोल के एक है. हेलो. हाँ जी, हाँ जी, सुन रहे हैं आप, बोलिए. हाँ, महाराष्ट्र में एक वार्केम बोल के कंपनी है, वार्केम, और तमिलनाडु में टी स्टेंस बोल के कंपनी, 100 साल पुरानी कंपनी है ये. ठीक है, ठीक है, धन्यवाद. ये कंपनी बहुत अच्छी है. अच्छा, धन्यवाद. आप भरत जी, आपका नंबर सबके पास है, तो किसी को भी होगा आपको रिक्वेस्ट है कि उस इंक्वायरी को आप ठीक से टैकल कर लीजिए. मिलीबग के बारे में और भी किसी ने पूछा है, हम मनबीर जी को कहते हैं. मनबीर जी, हाउ टू कंट्रोल मिलीबग, आपको अनुभव है ना उसका?
I also have something. हाँ, रामू हाँ पहले मनबीर जी एंड देन रामू. सबसे आसान इलाज तो ये है जो किसान के हित में जाता है वो एक दो पौधे पे आता तो उस पौधे के आसपास ही दाना बंद करते हैं. उसमें 6 प्रकार के एनकार्सिया अपने बच्चे पड़वाते हैं वो 95% उसको कंट्रोल करने में सक्षम है. जैसे एनांसिस बम्बेवाल के नाम से एक कीट है जिसको हम अंगीरा बोलते हैं वो भी उसके अंदर बच्चे पड़वाता है तो वो वैसे ही उसके अंदर बच्चे देना शुरू कर देते हैं. तो मिली बग परमानेंटली कंट्रोलिंग का तो सबसे आसान तरीका ये है कि हम उस पौधे के आसपास जाएंगे ही. दूसरा एक जो अपनी चूल्हे की राख होती है सवाहा जिसको बोलते हैं यदि हम उस पौधे के ऊपर उसका छिड़काव कर देते हैं तो उसका टेस्ट बिगड़ जाता है और वो उससे आगे बढ़ना बंद हो जाता है. यही दो साधारण से इलाज देते हैं. धन्यवाद. मैं ना अभी करीब करीब 6 बजेंगे. हमने माना था कि 5:30 को पूरा कर पाएंगे. वी हैव एक्सटेंडेड बाय कपिल भाई वन हां प्लीज प्लीज सॉरी सर. ऑन द मीली बग सी मीली बग द मेजर प्रॉब्लम इज द मीलीनेस ऑन द इंसेक्ट. इफ दैट इज रिमूव्ड इट इज मच इजी टू डाई. सो सोप वाटर और यूरिन सॉल्यूशन 2% urine solution or 2% soap, either of it can dissolve the mealiness. So if the mealiness goes, a normal temperature is enough to kill the insect. So thank you. 2% urea. How to remove the wax on the body of yes. the bug? So just to spray, 2% urine solution or solution. Either of it will साबुन और मूत्र का 2% दोनों में एक सॉल्यूशन दोनों मिला के नहीं दोनों में से एक एनी वन ऑफ दिस टू सॉल्यूशंस 2% आइदर यूरिन और सोप विल रिमूव द वैक्स एंड इट विल हेल्प टू किल द इंसेक्ट. थैंक यू. कुछ और भी सवाल है मगर वो हम पर्सनली रिजॉल्व करेंगे. आई रिक्वेस्ट वंस अगेन टू सेंड टू टाइप एंड सेंड द फोन नंबर्स ऑफ ऑल स्पीकर्स एंड पीपल कैन एंटरटेन देयर क्वेश्चंस लेटर ऑन. सो फाइनली 1 मिनट टू ईच स्पीकर बिफोर वी क्लोज दिस इंपॉर्टेंट वेबिनार. So I start with Dr. Dev Kumar. What is your final message? 1 minute message. Any pest and diseases can be effectively managed. Your voice is too low. Your voice is too low. Pest and diseases can be effectively managed with the available resources. What we have got. Only thing is the farmers has to be capacitized. They have to be given a lot of training and information. To be passed on as if the Ramlo team is doing at Andhra and Telangana. They need the information to be passed on to the farming community. So, आपका कहना ये है कि जैसे रामानुज नायलू अपनी संस्था और टीम की तरफ से आंध्रा और तेलंगाना में कार्यक्रम कर रहे हैं, अगर किसान को नॉलेज और ठीक से ट्रेनिंग दी जाए तो विदाउट पेस्टिसाइड आप इंसेक्ट को कंट्रोल कर सकते हैं, रोगों को कंट्रोल कर सकते हैं. True. So, भारत रामरुई जी, आप बताइए व्हाट इज योर फाइनल मैसेज. उसके बाद किशोर कुकरे जी, उसके बाद सुभाष जी, उसके बाद मनबीर जी एंड फाइनली डॉक्टर रामू. भारत जी आर यू देयर? अच्छा किशोर जी आर यू देयर? हेलो किशोर जी आप बोलिए पहले. भरत जी आप तैयार रहिए वीडियो और माइक को कॉल ऑन करके. व्हाट इज योर फाइनल मैसेज किशोर जी? मेरा कहना यही है सभी किसान भाइयों को कि कोई भी पेस्टिसाइड हमको नहीं मिलता तो खेती की शुरुआत कोई पेस्टिसाइड को लेकर नहीं हुई थी, इसलिए घबराने की कोई बात नहीं है. खेती पहले भी थी, आगे भी होंगी और इससे ज्यादा इसको बढ़ावा मिलेगा और इसकी जरूरत बन जाएंगी. जो लोग पेस्टिसाइड में गए हैं वो भी सभी लोग अपने लिए वापस आ जाएंगे, एक टाइम यह आने वाला है. इसलिए कोई पेस्टिसाइड बैन होता है तो कोई दुख मत कीजिए, ये हमारे लिए, भविष्य के लिए, हमारे पीढ़ी के लिए, हमारे समाज के लिए, सभी के लिए ये सबसे अच्छी बात है. डू नॉट पैनिक इफ पेस्टिसाइड्स आर बैन. पेस्टिसाइड वेयर नॉट बीइंग यूज्ड बाय द एग्रीकल्चर वाज इन्वेंटेड
and there is no going to be a major harm if the pesticides are banned. Everybody will have to pesticide on a sooner or later. So just be hopeful, stop using pesticides and don't get panic. Bharat ji, aap aa chuke hain, aap unmute kijiye. Haan, unmute hai. Haan, ek minute ka sandesh. Haan. Ye sab farmer logon ko, scientist logon ke or se अच्छी तरह से ये जैविक दवा की उपाय योजना कैसी करनी चाहिए ये अच्छी तरह से समझने से ये पेस्टिसाइड अगर बंद हो गया तो भी चलेगा, लेकिन फार्मर लोगों को उसका ज्ञान अच्छी तरह से होना चाहिए, इसके लिए काम करना जरूरी है, ऐसा मेरे को लगता है। धन्यवाद। He says that it's a role of scientists to teach farmers how to control insect pests and diseases and weeds also without using chemicals. If this is taught well, farmers will not have any problem. Thank you. Subhash ji. हमें तीन उपज और पैदा करनी होगी, soil fertility पैदा करनी होगी, पानी को समझना होगा, पानी का पैदावार करना होगा और ecology का पैदावार। इन तीन पैदावार के स्किल को अगर हम जिस दिन तय कर लेंगे, उस दिन हमें किसी भी जहर की जरूरत नहीं है, किसी chemical fertilizer की जरूरत नहीं है, अपने आप बहुत बढ़िया पकने लगेगी। थैंक यू। आपने सो यू स्पोक द सेम थिंग दैट वी विल हैव वी शुड हार्वेस्ट सॉइल क्वालिटी वाटर एंड इकोलॉजी ऑफ द फार्म। सो योर क्रॉप्स आर वेरी डिफरेंट देन द जनरली अंडरस्टूड सर। आपके जो फसल है वो बहुत अलग है आपके जो कहने से। इफ यू कैन हार्वेस्ट ऑल दीस थ्री थिंग्स इंसेक्ट विल नॉट बी अ प्रॉब्लम। थैंक यू। मनवीर जी, योर संदेश, आपका संदेश। मेरा यही संदेश है जी, कीटों के बगैर खेती संभव नहीं है, कीटनाशकों के बगैर खेती संभव है। तो कीटों का कंट्रोलिंग का जो साधन है वो कीट ही सबसे आसान और सबसे सस्ते हैं। तो कीट को समझना जरूरी है, कीट को मारना जरूरी नहीं है। धन्यवाद, बहुत अच्छी तरह से यू स्पोक वेरी वेल। पेस्ट insects are needed for agriculture, not insecticides. If you understand insects well and use insects to kill other insects, insect management is very easy. Thank you. Dr. Raman Junaidi, last word. Yeah, I think Manbir said it well. Insects' life is very short. If you want to kill them, they will kill you. So you cannot kill them because their life cycle is very short. So we cannot kill them. So we need to live with that. So manage them very well. We'll be very happy to train people from other areas also on the pest management, on the non-pesticidal management. So if we can find, if we can identify from each language 3 to 4 people, we can do the training. I'll be very happy to do it personally. And we have all tools now available which can be translated into different languages. And learning insects, I think, is a beautiful science. So so we can do that. थैंक यू। आपने ये कहा कि मनवीर जी की जो बात है वो सही है, इंसेक्ट को जाने, इंसेक्ट के आधार पर अपनी शिक्षा करें। और आपने ये बहुत ऑफर किया कि हर राज्य में, जैसे आपका अनुभव है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में, हर राज्य में स्थानीय भाषाओं में आपके जो टूल्स है उसका ट्रांसलेशन किया जा सकता है और व्यक्तिगत रूप में आपको इन सब की ट्रेनिंग करने का अच्छा मौका मिलेगा। इनफैक्ट आप उसके लिए बहुत तैयार है। और अगर हर भाषा में 3-4 ऐसे लोग तैयार की जाए जिसको हम इंसेक्ट लिटरेसी कहें, तो अपने आप में सारा देश जंतुनाशकों से मुक्त हो सकता है। धन्यवाद। ऑन द पेस्टोस्कोप एप्लीकेशन यू कैन सी 273 इंसेक्ट्स, कंप्लीट डिटेल्स अवेलेबल, सो वी कैन ट्रांसलेट इट टू एनी अदर लैंग्वेज एंड देन पीपल कैन यूज इट वेरी इजीली। सो इट्स फ्रीली अवेलेबल। उनका जो गूगल प्ले पे मिलने वाला पेस्टोस्कोप नाम का जो एक ऐप है, वो में उसमें 273 प्रकार के इंसेक्ट के बारे में पूरा डिटेल है और इसको किसी भी भाषा में ट्रांसलेट भाषांतरित किया जा सकता है, आप उसका उपयोग कीजिए। सो आप सबको नमस्कार, स्पेशली स्पीकर्स, किसान, इस किसान इन दिस वेरी मच सीजन, एग्रीकल्चर क्रॉप सीजन, आप लोग खेत छोड़ के
हमारे काम के लिए मार्गदर्शन के लिए आए, तो आप सबको धन्यवाद। डॉक्टर देव कुमार बीइंग ए साइंटिस्ट एंड हैविंग एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन, उन्होंने समय निकाला। डॉक्टर रामानजू नायलू और पूरी टेक्निकल टीम हमारी इसके पर्दे के पीछे जो रही, लक्ष्मी जी, नवीन, तन्मय, ऑल दोस एंड दैट विन्यासा, सबको नमस्कार। मिलते रहेंगे, प्रकृति और अपनी सेहत को अच्छी करते रहेंगे, और इस साथ में एक भातृभाव से, मातृभाव से, बहनों के सॉलिडारिटी को अनुभव करते हुए हम इस देश को एक अच्छी खेती देंगे। सबको धन्यवाद, नमस्कार। थैंक यू, सभी को नमस्कार। थैंक यू वेरी मच।